نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا آمين ثم آمين الحمد لله ثم الحمد لله رمضان المبارك کا وہ مہینہ شہر عظیم شہر مبارکتن اللہ کے کرم اور فضل سے ہم سب پر ایک دفعہ پھر سایہ فگن ہو چکا ہے. یہ وہ مہینہ ہے جس میں اللہ کی رحمتوں, اس کی برکتوں, اس کی بخششوں, اس کی نعمتوں کی ایک عام بارش ہوگی. سب لوگ اپنی اپنی استطاعت, اپنی اپنی طاقت, اپنی اپنی صلاحیت, اپنے اپنے ذوق شوق, اپنی محنت سعی اور ایفرٹ کے حوالے سے اس باران رحمت کو سمیٹیں گے. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں بھی اپنی جھولیاں بھرنے کی توفیق عطا فرمانا. اللہ ہمیں اس کی بہترین رحمتیں, سعادتیں, برکتیں سمیٹنے اور لوٹنے والیاں بنا دینا. یہ وہ بابرکت مہینہ ہے, یہ وہ رحمتوں والا مہینہ ہے. یہ تو ایک پارس ہے جس کو چھو جاتا ہے اسے کندن بنا دیتا ہے. جس مہینے میں, یہ وہ مہینہ برکتوں والا مہینہ کہ جس میں قرآن نازل ہوا, جس میں رحمان علم القرآن نازل ہوا. یہ وہ مہینہ ہے جس میں مکہ کی بستی کو ام القرآن بنا دیا گیا. یہ وہ مہینہ ہے جس میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت کے لیے چن کے مصطفیٰ مجتبیٰ بنا دیا گیا. یہ وہ مہینہ ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مکہ کی بستی کے جاہلوں بدوؤں کے ساتھ خیر اور بھلائی کا ارادہ فرما کے ان کو خیرکم بنا دیا. خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ کنتم خیر امت کا فرد بنا دیا. یہ وہ بابرکت مہینہ ہے. اس مہینے میں اور آپ ہم سب کیا سمیٹیں گے اور کیا پائیں گے, اس کا سارے کا سارا تعلق اور انحصار اس بات کے ساتھ ہے کہ ہمیں اس مہینے کی فضیلت اور اہمیت کا احساس کتنا ہے. استقبال رمضان میں ہم فضائل رمضان کے حوالے سے بہت طویل گفتگو کرتے ہیں, لیکن آج پہلی رمضان کو میں کچھ احادیث ضروری دہراؤں گی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لوگوں, آپ شعبان میں یہ خطبہ دیتے تھے, لوگوں تم پر ایک بابرکت مہینہ آنے والا ہے. اس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ لوگوں کو اپنی رحمتوں سے ڈھانپ لیتے ہیں, ان کے گناہوں کو بخش دیتے ہیں اور لوگوں کی دعائیں قبول کرتے ہیں. لہٰذا تم بھی اپنے رب کو اپنی طرف سے بھلائی ہی دکھاؤ. اللہ ہمیں فاستبقوا الخیرات کی بہترین توفیق عطا فرمانا. یہ وہ رمضان کا مہینہ کے حدیث مبارکہ کے الفاظ ہیں کہ رمضان کے پہلی ہی رات سارے جنات اور سرکش شیاطین جو ہیں ان کو قید کر دیا جاتا ہے. جنت کے سارے دروازے کھول دیے جاتے ہیں, ایک دروازہ بھی بند نہیں رہتا. جہنم کے سارے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں, ایک بھی کھلا نہیں رہ جاتا. اور ایک منادی یعنی اناؤنسمنٹ کرنے والا اعلان کرتا ہے, اے نیکی کرنے والے جلدی کر اور اے برائی کرنے والے رک جا. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں اس مہینے میں دوڑ دوڑ کے محنت سعی ایفرٹ قربانیاں کر کے رب پسند طریقے اپنانے اور عبادات کرنے اور اللہ کی رضا کے اعمال پر جمنے کی توفیق عطا فرما, اور ہمیں ہر چھوٹی بڑی کبیرہ صغیرہ گناہوں سے اجتناب کی توفیق عطا فرما. رمضان کا وہ مہینہ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس مہینے میں جنت کو اپنے ہاتھوں سے سجا کے مزین کر کے اسے کہتے ہیں, میرے بندے نیکیاں کر کے گناہوں سے بخشش طلب کر کے تیرے پاس آئیں گے, تو انہیں قبول کر لینا.
अल्लाह सुभान ताला के हुक्म से जन्नत सजाई जा रही होगी। मैं और आप इंशाल्लाह दिन की घड़ियों में रोजे की हालत में होंगे, कुर्बानी की हालत में होंगे, भूख और प्यास काट रहे होंगे, भाग भाग के दौड़ दौड़ के छोटी बड़ी नेकियों में फस्तबिकुल खैरात कर रहे होंगे, रात को अल्लाह के हजूर क्याम करके रब को राजी कर रहे होंगे, गुनाहों को बख्शवा रहे होंगे। और वो जो हदीस के अल्फाज हैं, इंशाल्लाह मेरे और आपके लिए जरूर ही अल्लाह के यहाँ कबूल होंगे। मन सौम रमजान ईमान व एहतसाबन फकद गुफिर लहू मा तकद्दमा मिन ज़म्बिही, जो ईमान और ईमान की हालत में सवाब की नियत से रमजान के रोजे रखेगा उसके पिछले सारे गुनाह बख्श दिए जाएंगे। मन कौम रमजान ईमान व एहतसाबन फकत गुफिर लहू मा तकद्दमा मिन ज़म्बिही, जो रमजान में ईमान की हालत में सवाब की नियत से क्याम करेगा उसके भी सारे गुनाह बख्श दिए जाएंगे। ये रमजान तो वो है, ये रमजान तो वो है कि अल्लाह सुभाना ताला को रोजेदार की मुंह की खुशबू इतनी पसंद है कि वो उसके गुनाह बख्श देता है, दुआएं कबूल करता है। और ये वो रमजान है जो कुरान और रमजान जो है वो क़यामत के दिन सिफारिश करेगा। रोजा कहेगा मैंने इसको खाने पीने से रोके रखा, और कुरान कहेगा मैंने इसको सोने से रोके रखा। अल्लाह ये गवाहियां हमारे हक में कबूल फरमा के इनको हमारी निजात और बाबुस सियाम में से दाखले का जरिया बना देना। रमजानुल मुबारक की जो इतनी फजीलत और इसको जो शहरुन अजीम और शहरुन मुबारकतुन बनाया गया है, उसमें सबसे बड़ी वजह यह है कि यह नजूल कुरान का महीना है। तो रमजानुल मुबारक में करने का जो सबसे अहम और सबसे जरूरी और सबसे ज्यादा जो इंपॉर्टेंट काम है जो मुझे और आपको करना है, वो ये है कुरान से जुड़ना और जोड़ना है, सुनना और सुनाना है, सीखना और सिखाना है, समझना और समझाना है, पढ़ना और पढ़ाना है, और ताल्लुक बिल कुरान में इस्तकामत के साथ कायम हो जाना है। लेकिन ये कि रमजानुल मुबारक की इन घड़ियों में कभी गर्मी सताती है, कभी भूख तड़पाती है, कभी प्यास रोकने का जरिया बन जाती है, कभी नींद का गलबा, कभी जिस्म की थकावट, ये मुतहर्रिक फैक्टर्स होते भी हैं और शैतान वसवसा डाल के इनको और मैग्निफाई भी कर देता है, इनको और बढ़ा के भी दिखा देता है, सुस्ती और काहिली की तरफ माइल कर देता है। आज बिल्कुल इब्तदाई इस नशिस्त में ताल्लुक बिल कुरान में इस्तकामत के लिए मैं आपको कुछ अहदीस लिखवाऊंगी, इनको लिख भी लीजिएगा, बल्कि मैं तो कई ये तजवीज दिया करती हूँ कि इनको लिख के ना अपने घर के किसी बहुत ही नुमाया से कॉर्नर में आवेजा भी कर दीजिए, लटका भी दीजिए, ताकि आते जाते इन पर नजर पड़ती रहे। और खास तौर पे जिस दिन सुस्ती आए ना, कोई नहीं आज नहीं सुनती दौरे कुरान, कोई नहीं आज छोड़ देती हूँ, हाँ जरा सी शैतान नुकसाहट डालने लगे तो उस फहरिस्त हदीस की जो है ना उसके सामने, फजाइल कुरान की अहदीस की फहरिस्त के सामने जरूरी खड़ी होके उनको पढ़ लीजिएगा। अल्लाह साबित कदमी भी देगा और शैतान के वसवसों और उकसाहटों से भी बचाएगा। ये वो कुरान है जिसके लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, खालिक के कलाम को मखलूक के कलाम पर वही फौकियत है जो खालिक को मखलूक पर है। ये तो खुदल्ल नास है, खुदल्ल मुत्तकीन है, शिफाउल लिमा फिस सुदूर है, और ये वो कुरान है जिसके लिए अल्लाह ने फरमाया वाहुवा खैरुम मिम्मा यजमाउन, दुनिया बहुत सी चीजें जमा करती है, हामिल कुरान है, कुरान को पढ़ने वाले तालिबिल कुरान, तुम इसकी महफिल और इसकी नशिस्त में जो तुम जमा करोगे ना, वो उन तमाम चीजों से बेहतर है जो लोग जमा कर रहे। कितना बेहतर है ये कुरान को पढ़ना और पढ़ाना कि हदीस मुबारका के अल्फाज हैं कि जो शख्स दो कुरान की दो आयात को समझकर पढ़ता और पढ़ाता है उसे 100 नवाफिल का अजर दे दिया जाता है, और जो 100 आयात को समझकर पढ़ता या पढ़ाता है उसे कभी 100 के और कभी एक बाब के अल्फाज हैं, एक बाब या एक चैप्टर को समझ के पढ़ता या पढ़ाता है तो उसको 1000 नवाफिल का अजर दे दिया जाता है। ये है तालीमुल कुरान और कुरान को समझ के पढ़ने का अजर। इंशाल्लाह हम अपने सेशंस में एक एक सिपारा और एक एक रकू से बहुत ज्यादा हम कसरत से आयात पढ़ेंगे और इंशाल्लाह ये अजर समेटने में कामयाब हो जाएंगे। रब्बना तकब्बल मिन्ना व मिनकुम, अल्लाह हम सब की तरफ से ये कबूल फरमाए। ये तो वो है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कयामत के दिन आलिम के कलम की स्याही और शहीद के खून को जब तोला जाएगा तो आलिम के कलम की स्याही का वजन शहीद के खून के वजन से बढ़ जाएगा। एक और हदीस में अल्फाज हैं, आपने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के
आलिम की फजीलत आबिद पर, यानी कुरान का इल्म हासिल करने वाले की फजीलत इबादत करने वाले पर बिल्कुल ऐसी है जैसे सूरज की, जैसे चांद की सितारों पर, और एक और जगह आपने फरमाया जैसे मुझे यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तुम में से किसी एक पर। हदीस बताती है कि जब कोई शख्स दीन का इल्म हासिल करने के लिए, कुरान को समझने समझाने के लिए निकलता है और उसके पांव खाक आलूद हो जाते हैं तो उन कदमों पर जहन्नुम की आग हराम हो जाती है। और वो हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला की रवायत से वो हदीस और वाकया भी है कि एक शख्स जो है वो हजरत अबू हुरैरा के पास दमिश्क गया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के बाद वो दमिश्क गया और कोई मसला पूछा तो हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला ने उसे सवाल किया कि मेरे भाई मुझे एक बात तो बताओ, तुम्हारे मसले का सवाल का जवाब तो मैं बाद में देता हूँ, मुझे पहले एक बात तो बताओ कि तुम ऑल द वे फ्रॉम मदीना क्या ये सवाल का जवाब मुझसे पूछने आए हो या तुम कोई और काम करने के लिए आए थे और कंकरेंटली तुमने मुझसे ये मामला और भी पूछ लिया। तो शख्स ने कहा कि अबू हुरैरा मैं तो सिर्फ आपसे इतना लंबा सफर करके ये मामला सीखने आया हूं। तो हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला ने फरमाया कि फिर मेरे भाई मैं तुम्हें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस की खुशखबरी ना सुना दूं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब कोई शख्स खालिसतन दीन का इल्म हासिल करने के लिए निकलता है तो फरिश्ते उसके कदमों तले अपने पर बिछाते हैं, उसके दिल पर सकीना तारी करते हैं और जितनी देर वो उस महफिल में रहता है उसके लिए बख्शिश और रहमत की दुआएं करते हैं। कौन कौन सी चीजें, जरा कान खोल के सुन लीजिए, दिलों के दरवाजे खोल के सुन लीजिए, उसके लिए बख्शिश और रहमत की दुआएं करती हैं हवाओं के परिंदे, जंगल के दरिंदे, समुंदर की मछलियां और आसमान पर फरिश्ते। अल्लाह की सारी मखलूक उसके लिए बख्शिश और रहमत की दुआएं करने लगती है। यह है कुरान और हदीस के इल्म के हसूल की बरकत और फयूज। और फिर आपने ये भी तो फरमाया था रौज़तिल जन्ना, जन्नत के बाग जब तुम्हारा गुजर उन पर से हो तो तुम भी कुछ चर चुग लिया करो। साहबा ने फौरन ही पूछा कि इससे क्या मुराद है, आपने फरमाया दीन की महफिलें, जिक्र की महफिलें, कुरान की तालीम की महफिलें, ये तो जन्नत के बाग है। अल्लाह को इतने पसंद है कि फरमाया गया कि जिस जमीन के टुकड़े पर कुरान और हदीस की तालीम की जिक्र इलाही की महफिल होती है उस जमीन के टुकड़े को ही अल्लाह सुभाना ताला उठा के जन्नत में दाखिल कर देगा। अल्लाह इस जमीन के टुकड़े के साथ हम सबको भी हमारे अहले खाना के साथ जन्नत के बाला खानों में जमा फरमा देना। ये वो खूबसूरत नशिस्त है कि जिसके लिए तो उस दिन भी आपने सुना कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ने फरमाया फज़कुरूनी अज़कुरकुम कि फरिश्ते इस महफिल को घेर लेते हैं, अल मलाइकातु सय्यारा, मलाइका फरिश्ते चलते फिरते हैं, सैर करते हैं, जब उन्हें कोई जिक्र की महफिल मिलती है तो उसको घेर लेते हैं, जमीन आसमान से आने जाने वाले फरिश्तों को रोकते हैं और फिर जमीन से लेके आसमान तक फरिश्ते उस महफिल के गिर्द घेरा और दायरा बना लेते हैं, उनके लिए बख्शिश की दुआएं करते हैं, के दिलों पे सकीना तारी करते हैं और फिर जब वो महफिल बर्खास्त होती है तो फरिश्ते भी अल्लाह के हजूर हाजिर होके वो मुकालिमा वहां पे होता है। अल्लाह कहता है ये कौन थे, फरिश्ते बताते हैं तेरे बंदे थे, ये क्या चाहते थे, ये क्या कर रहे थे, जिक्र कर रहे थे। हालांकि हदीस कहते हैं कि अल्लाह सुभाना ताला सब कुछ जानते भी हैं और फिर फरिश्तों से अल्लाह पूछते हैं कि ये क्या चाहते थे तो फरिश्ते कहते हैं अल्लाह तुझसे तेरी बख्शिश के तलबगार थे, वो रहमान, वो रफू गफूर, वो गाफिर रब जिसका वादा फज़कुरू अज़कुरकुम, वो इन फरिश्तों से मुखातिब होकर कहते हैं मुझे मेरे जलाल की कसम इन सब को कह दो कि इनके उठने से पहले मैंने इन सब के सारे गुनाह बख्श दिए। ये है कुरान की तालीम की नशिस्तें। जो जो जहां जहां सुन रहा है, इस महफिल में सुन रहा है, अपने घरों में सुन रहा है, कहीं सुन रहा है, शहरों में, गांव में, पाकिस्तान में, पाकिस्तान से बकेट सुन रहा है, इंशाल्लाह इंशाल्लाह उनके हक में ये ऐलान आज जरूर अल्लाह सुभाना ताला के अर्श पर होगा। अल्लाह अपना वादा सच्चा फरमा के हम सब के सारे गुनाहों को बख्श देना। एक फरिश्ता कहता है कि अल्लाह सुबहाना ताला एक शख्स ऐसा था वो तो सरे राह गुजर रहा था, उसने लोगों को जमा देखा और वो वहां पे खड़ा हो गया, उसके बारे में क्या वादा है। अल्लाह सुबहाना ताला फरमाते हैं कि ये जिक्र की महफिल में बैठने वाले, कुरान की तालीम के लिए नशिस्तों पर बैठने वाले, ये तो इतने खुश नसीब लोग हैं कि ला तश्तकील बिजली से हम, इनके तो साथ बैठने वाले भी ना मुराद नहीं होंगे।
ये वो खूबसूरत जिक्र की महफिलें हैं, ये वो खूबसूरत कुरान की तलावत की महफिलें हैं जिसमें एक लफ्ज की तलावत का 10 नेकियों का अजर है। ये कुरान सिफारिश करेगा, कयामत के दिन इससे बढ़ के सिफारिशी कोई नहीं होगा। ये वो कुरान है जो कुछ को उठाएगा कुछ को गिराएगा। अल्लाह, वो जो आपने फरमाया अल कुरान हुज्जत अल्लाह अलैका, कुछ के लिए हुज्जत होगा कुछ के खिलाफ हुज्जत। अल्लाह इस कुरान को हमारे हक में सिफारिश और हुज्जत बना देना। वो कितनी प्यारी सी हदीस है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कुछ लोग ऐसे होंगे कि उनको अल्लाह सुभाना ताला के हुक्म से ये हुक्म दे दिया जाएगा और उनको जन्नत के जो सबसे खूबसूरत जो जोड़े और खुले और रोब्स और गाउन्स है ना, वो उसको पहना दिए जाएंगे और उसके सर के ऊपर एक बहुत खूबसूरत सा ताज रख दिया जाएगा, जिसके लिए हदीस के अल्फाज है मफहूम में आपको बता रही हूँ कि वो ताज इतना रोशन होगा कि आपने तशबीह दी कि अगर अगर सूरज भी तुम्हारे घर के आंगन में उतरे तो उससे ज्यादा रोशन होगा। जब उस शख्स की इतनी इज्जत इतना उसका जो है प्रोटोकॉल दिया जाएगा तो वो पूछेगा कि ये मेरी इज्जत किस मेरे अमल की वजह से हो रही है, तो बताया जाएगा उस कुरान की बदौलत जो तुमने अपनी औलादों को पढ़ाया और उन्होंने उस पर अमल किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जरा सोचो जब साहिब कुरान के वालिदैन का हाल ये होगा तो खुद साहिब कुरान का हाल क्या होगा। अल्लाह हमें साहिब कुरान बनाते, अल्लाह हमारी औलादों को हमारी नस्लों को हमारी जुरियत को हामिले कुरान आमिले कुरान आलिमे कुरान हाफिज़े कुरान मुहाफिज़े कुरान बनाते। अल्लाह हमें इस काम के लिए मुंतखब फरमा ले। और फिर कुरान पढ़ने वाले को तो कहा जाएगा ना कि जो तू क्या कर, तू पढ़ता जा तू चढ़ता जा और सुन वैसे ही आहिस्ता पढ़ जैसे तू दुनिया में रुक रुक के पढ़ता था, तेरी आखिरी मंजिल वो होगी जहां तेरे कुरान की तकमील होगी। अल्लाह सुभाना ताला इस कुरान को हमारे दिलों की बहार बना दे, हमारे आंखों के सरूर बना दे। अल्लाह हमें इससे मोहब्बत, इस कलाम से मोहब्बत और इसको सीखने का जौक और शौक अता फरमा दे। कुरान के हवाले से कुछ बुनियादी सा तारुफ करके हम अपनी आज की इफ्तिताही नशिस्त का आगाज करेंगे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबुव्वत का आगाज जब हुआ तो उससे पहले हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा की रवायत से आता है कि नबुव्वत से पहले आपकी नबुव्वत का आगाज जो है वो सच्चे ख्वाबों से हुआ, यानी आपको कुछ ख्वाब आता था और वो हकीकत में वैसे ही हो जाता था। और फिर उसके बाद आप माशरे के जो हालात थे, जुल्मतें ज्यादतियां वो सब कुछ देखकर आप तन्हाई पसंद हो गए थे और आप गारे हिरा में तशरीफ ले जाते थे। दिस वाज ऑल मेडिटेशन टू ट्राई टू फाइंड आउट द सॉल्यूशन फॉर द सोशल प्रॉब्लम्स, कि इतना जो माशरा जिल्लत का और इतना जो माशरा अखलाकी तनज्जुल का शिकार हो गया इसके लिए क्या हल हो। लैलतुल कदर की रात नबुव्वत का आगाज इंशाल्लाह सूरह अल अलक में इस पर वजाहत से बात होगी और फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत से नवाज दिया गया और फिर पे दर पे 23 साल के दौरानिए में तंजील आहिस्ता आहिस्ता कुरान जो है गाहे बगाहे नाजिल किया गया। ये कुरान आहिस्ता आहिस्ता क्यों नाजिल किया गया, इसको अरबों पर अरबी जबान पर क्यों उतारा गया और फिर इसकी हिफाजत कैसे हुई, इंशाल्लाह इस पर बात आगे होती रहेगी और जहां जहां वो उसके साथ की रिलेटेड आयात होंगी वहां बात करूंगी। लेकिन मुख्तसरन मैं कुरान की तरतीब के हवाले से जरा सा तारुफ करवा दूं। ये बात जहन नशीन रखिएगा कि कुरान की ये जो सारी तरतीब जिस तरतीब की हालत में ये मेरे और आपके हाथों में महफूज है और हर जगह जो कुरान का सहीफा है उसमें यही तरतीब है, ये सारी की सारी अल्फाज और खरूफ की तरतीब आयात और रकुआत की तरतीब और सूरतों की तरतीब जो है ये सारी की सारी मिन जानिब इलाही है, अल्लाह की तरफ से है। इसमें किसी का कोई और इख्तियार नहीं था और ना ही नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस वही से दी हुई तरतीब को कोई रद्दो बदल का मामला इख्तियार किया। असल में ये जो तरतीब है वही के जरिए, क्योंकि आपने देखा होगा कि बहुत सी सूरतें ऐसी हैं जो नाजिल तो पहले हुई थी लेकिन तरतीब के एतबार से बाद में है और कुछ बाद में नाजिल होने वाली, जैसे सूरह बकरा ही हम देखेंगे वो मदनी दौर में नाजिल हुई है लेकिन तरतीब के एतबार से वो दूसरे नंबर पर है। तो तरतीब इज नॉट द नज़ूली तरतीब, ये जो ऑर्डर जिसमें कुरान को
करंट हालत में मौजूद है, ये तरतीब अल्लाह की तरफ से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हजरत जिब्राइल जब वही किया करते थे तो जिस जगह पर, जिस सूरत में, जिस मकाम पर उन आयात और उन रकुआत को जो उस वही में होते थे उनको रखना मकसूद होता था, उनको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाफजे में उसी जगह रख दिया जाता था। और फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब आप तशरीफ़ लाते थे और आप सहाबा इकराम को कातबी ने वही को लिखवाते थे या हाफिजीन को याद करवाते थे तो आप उसकी जगह, उसकी सूरत और रकू जो है उसकी निशानदही फरमा देते थे। कोया दो प्रॉपर पूरी जो तरतीब है ये अल्लाह की तरफ से वजह की गई है। लेकिन आफ्टर दैट अगर हम देखें तो कुरान को सिपारों की शक्ल में, 30 सिपारों की शक्ल में भी डिवाइड किया गया है। ये अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरतीब नहीं है। आपकी वफात के बाद कुछ लोग सहाबा इकराम और ताबईन जिनके दिल में ये ख्वाहिश थी कि वो कुरान को पूरे महीने में एक दौर मुकम्मल करें, फिर उन्होंने कुरान को 30 इक्वल पार्ट्स, उसमें आधा रकू एक तरफ रह जाता है, आधा रकू दूसरी तरफ रह जाता है, कुछ सूरत इधर होती है, कुछ सूरत उधर होती है, बट दे आप पूरे बाकायदा 30 इक्वल पार्ट्स ऑफ कुरान कि उनमें से एक पार्ट अगर रोज तलावत किया जाएगा तो एक महीने के अंदर कुरान का एक दौर मुकम्मल हो जाएगा। फिर डिवीजन का एक और तरीका जो है वो कुरान को मंजिलों की शक्ल में, 7 मंजिलों की शक्ल में तकसीम किया गया है। और ये भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद वो लोग जो कुरान के एक दौर को एक हफ्ते में तकमील तक पहुंचाना चाहते थे उन्होंने फिर 7 इक्वल पार्ट्स ऑफ कुरान जो है उनको तकसीम कर दिया और वो सारा जो बराबर हिस्से हैं उनको मंजिल कहा जाता है। इसके अलावा मुफस्सरीन कुरान जो कुरान की तफसीर लिखते हैं वो कुरान को एक और अंदाज में भी ग्रुप्स की शक्ल में तकसीम करते हैं और वो ग्रुप्स भी 7 हैं। 7 ग्रुप्स हैं कुरान के। और ये जो कुरान के ग्रुप्स बताए गए हैं इनकी ये खास एक सिफत है कि हर ग्रुप में पहले कुछ मक्की सूरतें जो ईमान और अकायद और ईमानियात की बात करती हैं उनको मजबूत करती हैं, और फिर ग्रुप के बाद में मदनी सूरतें जो कि ईमानियात और अकायद की मजबूत की जाने वाली सूरतों के बाद जब पढ़ी जाती हैं तो अहकामात इलाही जो मदनी सूरतों में हैं उन पर अमल आसान हो जाता है। और ये सारी की सारी डिस्ट्रीब्यूशन कॉन्टीन्यूस थ्रू आउट कुरान। जो पहला ग्रुप है उसमें सिर्फ एक मदनी सूरत, एक मक्की सूरत है और वो सूरा फातिहा है, लेकिन वो वैसे ही उमुल किताब है और बहुत ही भारी सूरत है, और लिहाजा ये वाहिद ग्रुप है जिसमें एक मक्की सूरत है और फिर उसके बाद लंबा तवील मदनी सूरतों का सिलसिला जो है वो सूरा फातिहा के बाद बहुत ज्यादा मवाद जो है वो मदनी सूरतों का है। ये पहला ग्रुप है। और उधर जो आखिरी ग्रुप है उस 7th और आखिरी ग्रुप की ये खास सिफत है कि उसमें तवील मक्की मवाद है सूरतों का और फिर सिर्फ इख्तिताम में एक मदनी सूरतों का पेयर मवज़ातैन सूरा नास और सूरा फलक की शक्ल में मौजूद है। इसके अलावा बीच में सारे ग्रुप्स हैं जिसमें इब्तिदा में मक्की और इंतहा में मदनी सूरतों की ग्रुपिंग चलती है, और ये 7 ग्रुप्स हैं। इस तमहीद के साथ अब हम सूरा फातिहा को शुरू करते हैं। आज के लेशन में सूरा फातिहा और फिर हम सूरा बकरा का आगाज करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरा अल-फातिहा मक्की सूरत है, एक रकू आयात पर मुश्तमिल, तरतीब के एतबार से पहले और नजूली एतबार से 5वें नंबर पर आने वाली वही है। और अगर हम इसका नजूली एतबार देखें तो 5वें नंबर पर वही तो आई, पहली वही सूरा अल-अलक, उसके बाद सूरा कलम, फिर सूरा मुजम्मिल, मुदस्सिर, ये 4 वही जो है वो पहले नाजिल हो चुकी हैं। लेकिन सूरा फातिहा इस बात में डिस्टिंक्शन रखती है और मुमताज है कि है तो ये 5वें नंबर पर नाजिल होने वाली सूरत पर ये पहली सूरत है जो मुकम्मल नाजिल हुई। इससे पहले जितनी सूरतें नाजिल हुई वो मुकम्मल सूरत नाजिल नहीं हुई थी। और इसके मुख्तलिफ नाम जो हैं हमें हदीस से पता चलते हैं। अल फातिहा, फतहा का मतलब है खोलना, फातिहा खोलने वाली। क्यों है नाम? इस मुनासिबत से कि ये कुरान का इफ्तिताह करने वाली। गोया सूरा फातिहा का और कुरान का ताल्लुक बिल्कुल वैसे है जैसे दीबाचे का और एक किताब का। इसी हवाले से दीबाचतुल कुरान भी कुछ मुफस्सरीन कहते नजर आते हैं। तो ये कुरान के मजामीन का आगाज करती है और कुरान का इफ्तिताह करती है, हमारी नमाज का इफ्तिताह करती है। अल्लाह की हम्द व सना करने के बाद, सना के बाद हम सबसे पहले क्या पढ़ते हैं? हम नमाज में सूरा फातिहा पढ़ते हैं। हमारे
हमारी दुआओं का इफ्तिताह करती है, तो इसको अल-फातिहा कहा गया। इसके अलावा इसका एक नाम सूरा अद-दुआ भी है, और इसको ये नाम दो हवालों और दो वजूहात की बुनियाद पर दिया गया है। एक तो ये कि इसमें दुआ मांगने का अदब और सलीका सिखाया गया है, और जब हम अभी सूरा फातिहा की तफसीर देखेंगे तो आप गौर करेंगे कि फिर अदब और सलीका दुआ का क्या है, कि पहले अल्लाह की हमदो सना की जाए, अल्लाह की पाकी बुजुर्गी बयान की जाए, उसकी बड़ाई और शान के बाद उससे वादा और मुआहदा कौलो करार करने के बाद अपनी झोली हाजत रवाई के लिए फैलाई जाए। तो इसमें अदब और सलीका सिखाया जाता है दुआ के मांगने का। और दूसरी बात, इसे दुआ सूरा दुआ इसलिए कहा जाता है कि ये सूरत जब किसी दुआ से पहले पढ़ी जाती है तो हदीस मुबारका के अल्फाज हैं कि यह कबूलियत का जरिया बनती है और अर्शे इलाही तक पहुंचाई जाती है। हदीस का वो वाक्या आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा इकराम की महफिल में तशरीफ फरमा थे और आपने आसमान की तरफ अपनी निगाह उठाई और देखा और आपने फरमाया, क्या जो मैंने सुना तुमने भी सुना? सहाबा इकराम रजी अल्लाह ताला अजमईन ने फरमाया कि अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज्यादा जानते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अभी मैंने एक धमाके की आवाज सुनी और वो क्या था कि आसमान का वो दरवाजा खुला है जो आज से पहले नहीं खुला था, आसमान से फरिश्तों का वो गुरु आया है जो आज से पहले नहीं आया था, और मुझे वो दो नूर दिए गए हैं जो आज से पहले मुझसे पहले किसी नबी को नहीं दिए गए थे। और वो दो नूर कौन से हैं? सूरा अल-फातिहा और सूरा बकरा की आखिरी दो आयात। ये बताने के बाद आपने फजीलत इन दोनों की बताई कि इन दोनों को पुकार के अगर कोई दुआ मांगता है तो दुआ रद्द नहीं होती, दुआ रद्द नहीं होती। गोया सूरा फातिहा सूरा दुआ इसलिए कि इसको दुआ से पहले पढ़ा गया तो आसमान के दरवाजे खुल जाएंगे और अल्लाह के अर्श तक पहुंचाई जाएगी। फिर इसके बाद अगर हम देखें तो इसे उम्मुल किताब कहा जाता है, ये इसकी अहमियत को वाज़े करता है। और फिर इसे सूरा रुकिया और सूरा शिफा कहा जाता है, इसको शिफा के लिए रुकिया और दम के लिए पढ़ना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से भी साबित है। और हज़रत अबू सईद खुदरी रदी अल्लाह ताला अन्हु की रवायत से वो वाक़िया भी आता है कि सहाबा इकराम का एक ग्रोह किसी सफ़र पर था, उन्होंने एक जगह पर जब पड़ाव किया तो वो कबीले वाले लोग जो उनकी मेहमान नवाजी कर रहे थे, उनका सरदार उसको कोई जहरीली चीज ने काट लिया, तो सहाबी ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो अमल करते हुए देखा था उन्होंने एक नमक डाल के पानी का प्याला मंगवाया और वो जिस्म के उसको उस सरदार के उस जिस्म के उसको धोते भी जा रहे थे और सूरह फातिहा पढ़ के दम करते जा रहे थे। और फिर सहाबी ने इस दम पर उनसे मुआवजा भी लिया। सहाबा इकराम ने इसका तज़करा आके सारी रुदात का नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे मना नहीं फरमाया। गोया सूरा फातिहा से दम भी किया जा सकता है, ये सूरा रुकिया और सूरा शिफा है। इसी तरह फिर हम देखें तो इसे एक और नाम जो अल्लाह ने कुरान में खुद फरमाया है, अल्लाह ने इसको फरमाया है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातिब होकर, लकद आतैना का सब अमिनल मसानी, कि हमने आपको सात दोहराई जाने वाली आयात दी है, वल कुरान अजीम, और आपको कुरान अजीम दिया है। तो सूरा फातिहा को सात दोहराई जाने वाली आयात कहकर पुकारा गया है। सबसे पहले तो ये बात हाईलाइट कर लीजिए कि अल्लाह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो अपनी नेमतों का तस्करा करते हुए बता रहे हैं कि ऑन वन हैंड इज सूरा फातिहा एंड ऑन द अदर हैंड इज पूरे का पूरा कुरान, वन हैंड इज सूरा फातिहा एंड ऑन द अदर हैंड इज द पूरे का पूरा कुरान, तो लिहाजा इसलिए इसकी अहमियत और इसकी फजीलत पता चलती है। तो लिहाजा एक तो ये बात, और दूसरी बात यह कि इसी हदीस से यह भी पता चल रहा है और आयत से यह पता चल रहा है कि फिर सूरा फातिहा की सात आयात हैं, और अगर हम अल्हम्दुलिल्लाह से लेकर तो वलद दुआलीन तक देखें तो फिर तो वो छह आयात बनेगी। लेकिन इस हवाले से बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सूरा फातिहा का असेंशियल जुज है, बाकी सूरतों से पहले तो हम आदाब तलावत के हवाले से सूरा
फातिहा के बाकी सूरतों से पहले, तो आदाब तलावत के हवाले से हम बिस्मिल्लाह पढ़ते हैं ना, लेकिन सूरा फातिहा के लिए सिर्फ आदाब तलावत के लिए नहीं, इसको इसका लाजिम जुज बना के इससे पहले बिस्मिल्लाह पढ़ना जरूरी है। नमाज में भी जैसे हदीस बताई जाती है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ला सलाता इल्ला बि फातिहा, इसको सूरा सलात भी इसीलिए कहा गया है ना कि ये सूरा सलाह है कि ये बार बार नमाज में दोहराई जाती है, और ला सलाता इल्ला बि फातिहा, सूरा फातिहा के बगैर नमाज नहीं होती। तो अगर हमने सूरा फातिहा में नमाज में सूरा फातिहा में बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ी और सूरा फातिहा मुकम्मल नहीं हुई तो फिर नमाज भी मुकम्मल नहीं होगी। अपनी फर्दन नमाज है या अपनी इज्तमाई बाजमात नमाज है, उसमें बिस्मिल्लाह रहमान रहीम सूरा फातिहा से पहले पढ़ना इस हदीस की रूह से और ये आयत की रूह से लाजिम है। अब आप कहेंगी कि ये तो अजीब सी बात कह रही हैं, हमने तो जब बाजमात नमाज पढ़ी है तो यहाँ पे भी किसी इमाम को और यहाँ तक के इमाम हरम तक को हमने बिस्मिल्लाह कहते हुए नहीं देखा, तो ये क्या बात बता रही। असल बात है कि हमें बुखारी की हदीस से पता चलता है कि ये सारे इमाम जो इमाम हरम समेत बाकी तमाम इमाम जो हैं वो बिस्मिल्लाह रहमान रहीम सूरा फातिहा से पहले जहरी नमाजों में जिसमें तलावत ऊंची आवाज से की जाती है बिस्मिल्लाह को जेरे जबानी पढ़ते हैं, जेरे लब पढ़ते हैं, आहिस्ता दिल में पढ़ते हैं, ये सुन्नत के मुताबिक है, और फिर तलावत जो है वो सूरा फातिहा की अल्हम्दुलिल्लाह से शुरू करते हैं। तो गोया इमाम अपने दिल में बिस्मिल्लाह पढ़ रहे होते हैं, हमें भी अपनी जबान में दिल में बिस्मिल्लाह को अदा करना है, फर्दन नमाज में भी और बहरहाल अपनी इज्तमाई नमाज में। और फिर ये आखिरी नाम सूरा सला भी देख लीजिए जो मैंने आपको बताया, क्योंकि इसके बगैर नमाज मुकम्मल नहीं होती। और इसे साथ दोहराई जाने वाली आयात इसलिए भी कहा जाता है कि ये बार बार दोहराई जाती हैं, कभी हमारी दुआओं में दोहराई जाती हैं, कभी हमारी नमाज में दोहराई जाती हैं, तो मुख्तलिफ मौक़ों पर यह दोहराई जाती है और हर नमाज की हर रकत के आगाज में दोहराई जाती है। ज़रा गिनती कीजिएगा कि अगर हम सिर्फ फ़र्ज़ और सुन्नत मुअक्कदा भी पढ़ें तो भी दिन में कितनी दफा ये दोहराई जाएगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आऊज़ुबिल्लाह का पढ़ना ये बुनियादी तौर पर एक दुआ है और ये हुक्म खुदावंदी भी है। अल्लाह सुबहाना ताला ने सूरह नहल की आयत नंबर 98 में फरमाया कि जब तुम कुरान की तलावत और किरात करने लगो तो क्या किया करो, फस्तईज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, तुम कुरान की तलावत से पहले अल्लाह की पनाह, शैतान मरदूद से अल्लाह की पनाह मांग लिया करो। तो ये गोया हुक्म खुदावंदी है, ये आदाब तलावत है जो साहिब कुरान ने खुद हमें सिखा दिया। ये पनाह क्यों मांगनी ज़रूरी है और ये दुआ क्यों मांगनी ज़रूरी है, और वैसे मैं आपको बताऊं ये दुआ हम जब मांगेंगे ना तो हम गाफिल दिल से नहीं मांगेंगे, हम इसको बाकायदा तर्जुमा महसूस करके और पनाह मांगने की कैफियत से इसको अल्फाज को अदा करेंगे। और ये पनाह मांगनी इसलिए ज़रूरी है कि शैतान ने तो जिस दिन वो मुकालमा उसने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक के मौके पर किया था उसने तो उसी दिन ही अल्लाह सुबहाना ताला को कह दिया था कि अल्लाह अब मैं तो इसके और इसके जन्नत के रास्ते के दरमियान बैठूंगा, मैं तो इसको जन्नत से गुमराह करके छोड़ूंगा, और उसने अपने डिफरेंट हरबे बताए थे, अपने तरीके बताए थे, अपने चेले चांटों का तस्करा किया था। तो ये कुरान जो खुदल्लिल मुत्तकीन है और सराते मुस्तकीम की रहनुमाई करता है और जन्नत के हसूल के तरीके सिखाता है, जब एक मुसलमान कुरान से जुड़ता है तो फिर वो शैतान खलल जरूर डालता है, मुख्तलिफ तरीकों से वसवसे डालता है। अगर वो रात को सोते वक्त ये इरादा करके सोए कि इंशाल्लाह कल से अब मैं फजर के कुरान का एहतमाम करूंगा तो वो अगले दिन की मसरूफियतें, कल तो तुम्हारा सेमिनार है, कल तो तुम्हारी मीटिंग है, कल तो तुम्हारे घर डिनर है, कल नहीं आज का काम कल पर परसों पर डाल दो कि परसों से शुरू करो, अगर कोई वसवसों से बच के अगले दिन सुबह कुरान पढ़ने के लिए बैठ ही जाता है तो वो दुनिया की बातें याद कराता है, दुनिया की चीज़ें याद कराता है, दिल में वसवसे ख्यालात डालता है, उसके जेर जबर एराब में गलतियां कर देता है, नेकी कमाने चली है मैं तुझे उल्टे गुनाह दिलवा दूंगा। फिर अगर वो बड़े ध्यान से खुशूखुजू से सही तरह पढ़ने में उसके वसवसों से बच के कामयाबी हो जाता है तो फिर वो अगला वसवसा ये डालता है कि अब पढ़ तो ली है, तलावत कर तो ली है, इसी के तो एक एक हरफ के ऊपर दस दस नेकियों का अजर था इसके, तो बस तूने वो तो ले लिया, अब इसका तर्जुमा ना पढ़ने लग पड़ना।
बहरहाल अगर इस वसवसे से बच के कोई तर्जुमा पढ़ ले तो फिर तो उसका और ही बड़ा सा दुश्मन हो जाता है और फिर उसे कहने लगता है, पढ़ लिया ना, अरबी भी पढ़ लिया, तर्जुमा भी पढ़ लिया, अभी तेरे बड़े काम और काज और धंजे, अब इसकी तफसीर पढ़ने के चक्कर में ना लग जाना। और वो मुतफर्रिक किस्म के वसवसे तफसीर के हवाले से डालता है। वो कहते तूने कोई आलमा बनने, तूने कोई मुफ्ती बनना है, तूने कोई फकीह दीन बनना है, और फिर पता नहीं ये कौन से मसलक की, कौन से फिरके की, किस थॉट प्रोसेस वालों की जो है ये तफसीर है, पता नहीं तेरे अकीदे को ये दुरुस्त रहने भी देंगे कि नहीं। हर किस्म के फितने वसवसे डालता है। और अगर कोई इस वसवसे से बच के कुरान की तफसीर भी पढ़ने में कामयाब हो जाए ना, तो बस अब तो ये उसका सबसे बड़ा दुश्मन, अपना सबसे बड़ा चेला उसके ऊपर लगा देता है और उसे ये बात जहन में डालते और वसवसे डालते और शकुक व शुबा तलका करते हैं कि अब तूने पढ़ लिया, सारा मफहूम समझ लिया, अब मानने ना चल पड़ना, अब इसके मुताबिक अमल ना करने लग पड़ना, तुझे फलां नुकसान हो जाएगा, तेरे हाथ से फलां फायदे चले जाएंगे। और वो वसवसे डाल के उसको इस रास्ते पर आने से रोक देता है। तो लिहाजा इसलिए आइंदा जब हम कुरान पढ़ने लगेंगे तो वो जैसे हम होते हैं ना कुरान खोल रहे हैं और साथ साथ इधर उधर देख रहे हैं, औज़ुबिल्लाह, नहीं ऐसे नहीं, कॉन्शियसली, गाफिल दिल से नहीं, होश और जो है वो पूरे पूरे कॉन्शियसली अपने इस बिस्मिल्लाह के, औज़ुबिल्लाह को अदा करने दुआ की शक्ल में। बिस्मिल्लाह और तस्मिया का तसव्वुर तो हमें हदीस से पता ही है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हर काम से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ो, जिस काम से पहले बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ी जाती उसे बरकत उठ जाती है, यहाँ तक कि खाने से पहले भी बिस्मिल्लाह पढ़ने की ताकीद है ना। और ये है कि जिस खाने से पहले बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ी जाती उसमें शैतान शामिल हो जाता है, और अगर बिस्मिल्लाह याद नहीं आई तो फिर क्या पढ़ा जाएगा, बिस्मिल्लाह ही अव्वलहू व आखिरहू। और ये सब चीज़ें हमने अपने बच्चों को और औलादों को पास ऑन करनी है, और ऊंची आवाज में पढ़ा करें ताकि किसी को याद नहीं रहा या किसी की आदत नहीं है तो आदत बन जाए। कुरान से पहले भी बिस्मिल्लाह अल्लाह के नाम से शुरू किया जाता है ताकि वो बरकतें शामिल हाल हो जाएं कुरान की। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह का कलमा बहुत ही अहम कलमा, कुरान की कुछ सूरतों का इब्तदाई कलमा, इनफैक्ट कुरान का इब्तदाई कलमा, हमारी नमाज का इब्तदाई कलमा, हम सुबह उठते हैं तो उसकी पहली दुआ, हम एक से दूसरे से मुलाकात करते हैं तो सलाम के बाद हालचाल के पूछने पर, छींक के आने पर, सवारी के चढ़ने पर, खुतबाए निकाह का पहला कलमा, बहुत सी जगहों पर अल्हम्दुलिल्लाह का ये कलमा, ये चार बड़ी बड़ी चीज़ों की तरबियत करता है। और ये चार बड़े बड़े अमल ये जन्नत की सीढ़ी के चार पहले जीने हैं। अल्हम्दुलिल्लाह सब तारीफें अल्लाह के लिए हैं, लिहाजा अपने दिल में उसकी याद और अपनी जबान पर उसका नाम जारी रखो। जिक्र इलाही की तरबियत, जिक्र इलाही की तरबियत करता है ये सूरा अल्हम्दुलिल्लाह का कलमा। अल्हम्दुलिल्लाह शुक्र की तरबियत करता है, शुक्र की तरबियत और बंदे के दिल को शाकिर दिल बना देता है। और फिर बस औकात होते हैं कि हम बीमार हैं, हमें कोई पूछता है क्या हाल है तो हम क्या जवाब देते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह, है ना, कहते हैं ना हम अल्हम्दुलिल्लाह। तो बहरहाल ये फिर किसकी तरबियत है, सब्र की तरबियत है। और फिर अल्हम्दुलिल्लाह का कलमा एक असेंशियल और बहुत इंपॉर्टेंट तरबियत, तकब्बुर की नफी। कोई कहता है तुम्हारा घर, तुम्हारी कोठी बहुत खूबसूरत है, मेरा कमाल है, मैंने बड़ी मेहनत की, मैं लायक बहुत हूँ, मेरी पे बहुत है, मेरी डिग्री ज़्यादा होने की वजह से। नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह तुम्हारा बेटा बहुत लायक है, मैंने मेहनत ही बड़ी की है, मैंने पापड़ ही बड़े बेले हैं, माए सोई भी होती थी, मैं मुशक्कतें कर रही होती थी, ट्यूशन सेंटरों के बाहर बैठी होती थी। नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह, ये अल्हम्दुलिल्लाह का कलमा अपने जोरे बाजू पर तकब्बुर और घुमंड को दिल से निकालता है, दिल के अंदर आजजी और इनकिसारी का खूबसूरत जज्बा पैदा करता है और दिल में से तकब्बुर और गरूर के गंदे जज्बों को निकाल देता है। अल्हम्दुलिल्लाह का कलमा चार चीज़ों की तरबियत करता है। जब भी ये कलमा कहें अपने दिल का मुहासबा करें, मैं ज़बान से तो ये कलमा जप रही हूँ, बोलती जा रही हूँ, लेकिन क्या मेरी जबान जाकिर है, मेरा दिल शाकिर है, मेरा जिस्म साबिर है, और क्या मेरे दिल में कोई तकब्बुर मौजूद तो नहीं है। और फिर अल्हम्दुलिल्लाह किसके लिए तमाम तारीफें, रब्बिल आलमीन, रब का मतलब है पालने वाला है, रबूबियत करता है, पालनहार है, नशो नुमा करता है, किसकी, तुम्हारी औलादों की और तुम्हारी,
माँ के पेट के अंदर तीन पर्दों के अंदर तारीकी पानी के अंदर उस बच्चे की नहीं, सिर्फ उसकी नहीं, वो तो एक पत्थर के नीचे एक कीड़े के अंडे से निकलने वाले बच्चे की भी, एक संगलाख चट्टान के ऊपर एक शाहीन एक उकाब के घोंसले के अंदर उसके बच्चे की, और समुंदर के फैदम्स एंड फैदम्स ऑफ पानी के नीचे एक मछली के अंडे से निकलने वाले उसके बच्चे की भी। रब्बिल आलमीन की तारीफ है। और वो कैसा है रब तमाम जहानों का? अर्रहमान अर्रहीम, रहमान है, बहुत मेहरबान है और निहायत रहम करने वाला है। रहमान और रहीम दोनों का जो मादा और जो रूट वर्ड है वो रोहा मीम रहम है। तो सबसे पहली बात तो ये सोचनी जरूरी है कि जब मादा एक है और लफ्ज़ और मतलब एक है, तो फिर अल्लाह ने कुरान में यहां पर भी और तस्मिया में बिस्मिल्लाह में भी ये दो अल्फाज रहम के लिए क्यों इस्तेमाल किए गए? असल बात है कि अल्लाह के जो रहम की सिफत है ना, वो इतनी ज्यादा है और इतनी इंटेंस है कि उसके इजहार के लिए एक एडजेक्टिव और एक लफ्ज काफी नहीं था। दो दो सिफाती हरूफ और दो दो एडजेक्टिव्स को इस्तेमाल किया गया। जैसे हम अपनी कॉन्वर्सेशन में भी ना, जब किसी चीज की इंटेंसिटी को ज्यादा हाईलाइट करना चाहते हैं तो फिर हम एक एडजेक्टिव नहीं, हम ज्यादा एडजेक्टिव्स यूज करते हैं। मसलन बहुत ही तेज सा शोक सा जब पिंक कलर होता है तो हम क्या कहते हैं? हम सिर्फ पिंक नहीं कहते, हम शॉकिंग या फ्लोरेसेंट और बहुत से एडजेक्टिव्स ऐड कर देते हैं। तो अल्लाह के रहम की सिफत के लिए अर्रहमान अर्रहीम दो अल्फाज, ताकि उसके रहम की कैफियत और उसकी रहमत का एहसास अच्छी तरह से दिलों में जज़्ब हो जाए। और फिर ये कि रहमान और रहम की जो मतलब और मानी और कैफियत है ना रहम की, वो भी फर्क है। याद रखिएगा कि अल्लाह रहमान है। रहमान का मतलब है कि बहुत ज्यादा रहम करने वाला। ये फौलान के वजन पर, तुगयान तूफान के वजन पर ये लफ्ज है कि उसका रहम इतना है कि हदूद से कयूद से लिमिट्स को क्रॉस कर करके जाता है। और रहमान वो रब है जिसका रहम सिर्फ मुबालगे से ज्यादा नहीं, उसके रहम की ये सिफत है कि वो आम है, सब पर है। ये दुनिया इम्तिहान गाह है। इस दुनिया की इम्तिहान गाह में अल्लाह सब पर रहम करता है, नेमतों से सबको माला माल करता है। आपको पता है ना कि इम्तिहान गाह के अंदर जो इन्वेजिलेटर और जो एग्जामिनर और मुमतहिन है, वो सिर्फ लायक बच्चे को या जो बहुत सी तैयारी करके पढ़ लिख के आया उस बच्चे को तो कुर्सी मेज नहीं देता ना, वो तो लालायक है या लायक है सारे बच्चों को देता है। तैयारी करके आने वाले और बगैर तैयारी के आने वाले सारे स्टूडेंट्स को कुर्सी मेज पर्चे लाइट पंखा ये बेसिक सहूलतें सबको दी जाती है। तो दुनिया इम्तिहान गाह है। इस दुनिया के इम्तिहान का में मेरा मेहरबान मेरा रहमान रब अपनी नेमतें अपनी रहमतें सबको देता है, नमाजियों को बेनमाजियों को, काफिरों को मुसलमानों को, फासिकों को फाजरों को, मुनाफिकों को, फरमाबरदारों को नाफरमाबरदारों को, सरकशों को अतात गुजारों को, सबको देता है, क्योंकि ये इम्तिहान का है। उसका रहम आम है और मुबालगे से ज्यादा है, लेकिन वो हमेशा मेहरबान जो है वो रहमान नहीं रहेगा। ये कैफियत उसके रहम की सूर के फूके जाने तक और कयामत के दिन तक है। कयामत के दिन उसकी कैफियत रहीम की बन जाएगी। रहीम वो है जो फ़ईल के वजन पर मुबालगे की हद तक रहम तो करता है, उसका रहम बहुत ज्यादा है, लेकिन फिर आम नहीं, फिर खास है। कयामत के दिन सूर फूंके जाने के बाद वो मेहरबान जो बहुत ज्यादा रहम तो करेगा, लेकिन मखसूस तौर पर सिर्फ उन पर करेगा जिन्होंने दुनिया में रहमान की नेमतें समेटी, उड़ाई, इस्तेमाल की, लुढ़ाई। और बंदे शैतान के नहीं, बंदे तागूत के नहीं, बंदे रहमान के बन के रहे, इबादुर रहमान बन के जिन्होंने जिंदगी गुजारी, जो सूरह फुरकान के रकू में बड़ी प्यारी सिफात है ना, इबादुर रहमान अल्लज़ीना यमशूना अलल अर्ज़ हौना, जमीन पर नरम चाल चलते हैं, और भी बहुत प्यारी सिफात है। तो वो बंदे जो दुनिया की जमीन में इबादुर रहमान बन के रहे थे, कयामत के दिन वो रहीम रब के मुस्तहिक हो जाएंगे। रहमान है और रहीम है, लेकिन उसके रहम पर बहुत ही तकिया लगा के ना बैठ जाना, वो और क्या है, वो मालिक यौमिद्दीन भी है। तुम्हारा जो सबसे बड़ा इम्तिहान है, तुम्हारा जो सबसे बड़ा एग्जामिनेशन है, उस फाइनल एंड द बिगेस्ट डे ऑफ द जजमेंट का मुमतहिन भी है। उसके मुमतहिन होने का ऐलान करने के बाद
फिरवाता है, इया का नाबुदू, तू रहमान है, तू रहीम है, तू मालिक यौमिद्दीन है, तो फिर अल्लाह बंदगी हम, इबादत हम सिर्फ तेरी करेंगे। नाबुदू का मतलब क्या है? अब्द से है। अब्द क्या करता है, बंदा क्या करता है? बंदा दो बातें करता है, बंदा बंदगी और अतात करता है और बंदा इबादत करता है। तो गोया नाबुदू का मतलब दो मतलब है कि अल्लाह हम इबादत सिर्फ तेरी करेंगे और अल्लाह हम बंदगी और अतात और ओबीडियंस भी सिर्फ और सिर्फ तेरी करेंगे, तेरे अलावा और किसी की बंदगी और ओबीडियंस और अतात नहीं करेंगे। ये कौलो करार। या का नाबुदू का पहला मतलब कि अल्लाह इबादत सिर्फ तेरी करेंगे। इबादत जिस्मानी है, जैसे नमाज है, रोज़ा है, हज है, जिहाद है, तबलीग है, ये जिस्मानी इबादत हैं। फिर इबादत माली हैं, मसलन ज़कात है, सदकात है, खैरात वगैरह जो लोग करते हैं, हज के अंदर भी एक माली कंपोनेंट है और फिर जिहाद के अंदर भी माली कंपोनेंट्स हैं, तबलीग भी माल के साथ की जा सकती है, तो ये माली इबादत है। और रूहानी इबादत हैं जिसमें जिक्र है, शुक्र है, सब्र है, तवक्कुल है, कनात है, तकवा है, ये रूहानी इबादत है। तो ये ऐलान किया जा रहा है कि अल्लाह जिस्मानी माली रूहानी इबादत सिर्फ एक तो तेरी करेंगे, तेरे अलावा जात में सिफात में इख्तियारात में किसी को शामिल नहीं करेंगे, ये सब इबादत तेरी करेंगे और सिर्फ तुझे राजी करने के लिए करेंगे, अपनी दुनिया को हासिल करने के लिए या दोनों दुनिया को लोगों को मरूब करने के लिए नहीं। इया का नाबुदू तेरी करेंगे और तेरे लिए करेंगे, ये इया का नाबुदू का पहला मतलब है। और इया का नाबुदू का दूसरा मतलब है कि बंदगी अतात ओबीडियंस सिर्फ तेरी करेंगे। ये वही है जो ला इलाहा इल्लल्लाह है कि अल्लाह हमारी बंदगी सिर्फ तेरी होगी, हम अपने राइट ऑफ एक्शन से सरेंडर करेंगे तो तेरे सामने करेंगे, हम ओबीडियंस करेंगे तो तेरी करेंगे और तेरी रजा के लिए करेंगे। ये कौलो करार है जो हम अल्लाह सुबहाना ताला से करते हैं। वह इया का नस्ताइन, और अल्लाह मदद किस से मांगेंगे? तो अहकमुल हाकमीन, तमाम हाकमों का हाकिम, तो मालिकुल मुल्क, तमाम मालिकों का मालिक, तू रब्बिल आलमीन, सारे जहानों का पालने वाला, तू गौसे आजम, झोली फैलाएंगे, मदद करेंगे, हाजत रवाई करेंगे तो सिर्फ और सिर्फ तुझसे करेंगे। ये दो वादे करने के बाद फिर हाजत रवाई। दुआ का तरीका आ गया, दुआ का सलीका आ गया, दुआ मांगते वक्त झोली फैला के झट से अपनी हाजत नहीं बनानी, अल्लाह तो सना पाकी बुजुर्गी करके कोई कौलो करार करके फिर अल्लाह के आगे हाजत बयान करनी है। और दुआ क्या है? इहदिना सिरातल मुस्तकीम, अल्लाह सुबहाना ताला हमें सराते मुस्तकीम की तरफ, क्योंकि हादी तो अल्लाह है ना, और सिर्फ अल्लाह ही हदायत दे सकता है। तो कारी कुरान सूरह फातिहा में अल्लाह के हादी होने की सिफत का इतराफ़ करके अल्लाह से दरख्वास्त करता है कि अल्लाह क्या करना, मुझे उस सराते मुस्तकीम की तरफ हदायत और रहनुमाई और गाइडेंस दे देना। सराते मुस्तकीम क्या है जी? सराते मुस्तकीम दुनिया से लेके जन्नत तक, तो सबसे छोटा, सबसे आसान, सबसे सहल, सबसे यकीनी रास्ता, the shortest, the easiest, the surest rasta which goes from dunya to jannah is sirat-e mustaqim. तो मोमिन सराते मुस्तकीम की अल्लाह से दुआ करता है कि अल्लाह हमें सराते मुस्तकीम की रहनुमाई कर दे। आगे चलने से पहले मैं ये बात जरूर कहूंगी कि इहदिनस सिरातल मुस्तकीम कह के इस बात पर तकिया लगा के बैठ नहीं जाना कि मैंने मांग लिया ना कि अल्लाह हमें, यानी मुझे, मेरे अहले खाना को, मेरे बच्चों को, इहदिना में हम जमा का सीगा बोल रहे हैं ना कि हम सबको सरात मुस्तकीम की अदाय दे दे और बस ठीक है, अब अल्लाह दे देगा और हमें तवक्कुल है कि वो दे देगा। ऐसा नहीं है, ऐसा हरगिज नहीं है। आप दुनियावी लिहाज से देखें ना, अगर दुनिया में अगर हमें अपने दुनियावी मामलात में अपने घर से किसी के घर जाना होता है और हमें रास्ता यकीनी तौर पर नहीं आता, तो क्या ख्याल है सिर्फ दुआ करके बैठ जाते हैं, अल्लाह आज मुझे फलां के घर पहुंचा देना? क्या सिर्फ दुआ करके बैठ जाते हैं नमाज के बाद कि अल्लाह हमें फलां के घर आज रहनुमाई कर देना, और ऊंची सी आमीन कह के तो मुंह पे हाथ फेर के फिर मुतमईन हो जाते हैं कि हम पहुंच जाएंगे? नहीं ना, हम पहले कार्ड निकालते हैं, एड्रेस देखते हैं, उनको फोन करते हैं, उनसे रास्ता समझते हैं, किसी को कहते हैं हमें स्केच कर दो, और आजकल तो हम उससे लोकेशन की पिन भी मांग लेते हैं। तो दुनिया के इस छोटे से रास्ते, वो गली कूचे, वो शहर जिनमें मैं सुबह से शाम तक फिरती हूँ, बचपन से जहां मैं पली बड़ी हूं, वहां के रास्ते के ऊपर मैं सिर्फ दुआ नहीं मांगती, और जन्नत का रास्ता उसके ऊपर मैं ये कहूं कि इट्स गोइंग टू बी सफिशिएंट और मांगने के बाद मैं कंटेंट? नहीं, वो कुरान, वो हदीस,
जो जन्नत के रास्ते पर चलने का तरीका सिखाता है, शाहराह की पहचान बताता है, उस पर चलने में इस्तकामत देता है, हौसले और तसल्ली देता है, गाहे बगाहे उस कुरान के इस हदीस के साथ ताल्लुक नहीं होगा तो सिरात मुस्तकीम को मानने का सिर्फ फायदा नहीं है, इसको भी पढ़े और इसको समझे। अब फिर स्पेसिफाई किया जाता है सूरह फातिहा में कि किन का रास्ता मांग रहे हैं। सिरातल लजीना अनअमत अलैहिम, अल्लाह उन लोगों का रास्ता हम तुझसे मांग रहे हैं जिन पर तेरा इनाम हुआ। ये कौन से लोग मुराद हैं इससे? इससे मुराद अंबिया हैं, रसूल हैं, शहदा हैं, सालहीन हैं, सहाबा इकराम, सहाबियात, ये सब अजमाइन ये हैं कि जिन पर अल्लाह ने इनाम किया। ये वो अनाम याफ्ता लोग हैं ना कि जिनमें से किसी का महल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत में देखा, किसी को महल की खुशखबरी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिब्राइल अमीन ने दी, किसी को अल्लाह ने सलाम भेजा, किसी के कदमों की चाप जन्नत में आगे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आगे सुनाई गई, किसी को रजी अल्लाह अन्हुम व रजू अन कहा गया, किसी को अशरा मुबशरा की खुशखबरियाँ दी गई। तो ये है अनअमत अलैहिम। तो ये दुआ स्पेसिफाई करके हम सूरह फातिहा में करते हैं कि अल्लाह उन लोगों का रास्ता देना जिन पर तूने इनाम किया था अपनी रजा का, रहनुमाई का, खदायत का, अमाल सवाले और दीन के फहम और फिक का, और फिर जन्नत के हसूल का जिन पर तूने इनाम किया था, हमें उनके रास्ते पर चलाना। और आगे चलने से पहले मैं ये फिर हाईलाइट करूंगी, सिर्फ अनअमत अलैहिम के रास्ते पर चलने की दुआ नहीं करनी है और दुआ करके फिर मुतमईन हो के बैठ नहीं जाना है कि हम पांच दफा हर नमाज की हर रकत से पहले अनअमत अलैहिम का रास्ता मांग रहे हैं और अल्लाह देगा। जरूर अल्लाह से यकीन और तवक्कुल किया करें कि वह लम्मकुम भी दुआई का रब्बी शकिया, लेकिन दुआ सिर्फ नहीं होगी, इन अनअमत अलैहिम के जिंदगी के हालात को भी जानना जरूरी होगा। जिस रस्ते पर वो चलते थे, उनकी खुशियां कैसी थी, उनके गम कैसे थे, वो पहनते क्या थे, खाते क्या थे, ओढ़ते क्या थे, बोलते कैसे थे, उनकी रातें कैसी थी, उनके दिन कैसे थे, उनके अखलाक, उनके मामलात कैसे थे, उनके कारोबार, ये सब कुछ जानना जरूरी है इनके रस्तों पर चलने के लिए। और इसीलिए मैं कहा करती हूँ कि अपने छोटे छोटे उन बच्चों को, वो नन्हे नन्हे पौधे जो हमारे घर के आंगनों में लगे हुए हैं ना, उनको शजरतिन तोयबतिन बनाने के लिए इन सहाबा इकराम की रुदातें सुनाएं, सहाबियात के किस्से सुनाएं, सीरत सहाबा के अनमोल किस्से सुनाएं, सीरत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुनाएं, कससुल अंबिया सिखाएं, ताकि उनको पता चले कि सिरात मुस्तकीम पर चलने वालों के रवैये और अंदाज कैसे थे। फिर फर्दर स्पेसिफिकेशन है गैरिल मग़दूबी अलैहिम वलद्दाल्लीन, कि अल्लाह हमें मग़दूब लोगों के रास्ते पे ना चलाना। मुफस्सरीन बताते हैं कि मग़दूब से मुराद जो है ना वो यहूद हैं, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम जिनको तौरात दी गई, कलीमुल्लाह की नबूवत से नवाजा गया, लेकिन वो फिर भी नाफरमानी और सरकशी और ज़िद का मामला करके अल्लाह के गज़ब, अल्लाह ने कुरान में फरमाया फबाउ बिग़ज़बिन अल्लाह, अल्लाह की तरफ से गज़ब का माल आए, तो लिहाजा इनको मग़दूब कहा गया। और फिर अल्लाह दुआलीन कह रहा है कि हमें दुआलीन के रास्ते पे बिना चलाना। दुआलीन कौन थे? जिन पर ईसा अलैहिस्सलाम को भेजा गया था, उनको इंजील से नवाजा गया था, लेकिन इतनी बड़ी नेमतें और हदायत के खजाने होने के बावजूद वो रास्ता खो गए थे, भटक गए थे, ईसा इब्नुल्लाह तक के मामला तक पहुँच गए थे अकीदे के बिगाड़। तो लिहाजा ये वो दुआ है। और फिर मैं आगे चलने से पहले ये भी ज़रूरी हाईलाइट करूँगी कि सिर्फ और सिर्फ मग़दूब और दुआलीन के रास्ते से बचने की दुआ नहीं करनी है, अपने अमल, अपने रवैये, अपने अंदाज से भी उनके रवैयों और उनके अंदाज से बचने की कोशिश करनी है। हमारी मस्जिदें तो गैरिल मग़दूबी अलैहिम वलद्दाल्लीन के बाद ऊंची सी आमीन से गूंज जाती हैं, हरम में, मस्जिदों में ऊंची सी आमीन जो है वो गूंजती है, लेकिन इसी आमीन के बाद, चाहे अपनी इज्तमाई नमाज है, चाहे जाती नमाज है, जो भी है, इसी आमीन के बाद, सलाम फेरने के बाद, दुआलीन यहूद और ईसाइयों और खनूद और नसारा का खाना, उनका पीना, उनकी शादियां, उनके ब्याह, उनके ब्राइडल शावर्स, उनके बेबी शावर्स, सब कुछ हमारी जिंदगियों में राइज रहते हैं। हमारी मईशत, हमारी तमद्दुन, हमारा सकाफत, सूदी निज़ाम, सारे का सारा कुछ, उनका ड्रेस कोड, सब कुछ उनका रहता है। तो सिर्फ दुआ नहीं मांगनी, उन हनूद, उन यहूद, उन नसारा के तरीकों और उनके अंदाज को भी अपनी ज़िंदगी से निकालने की कोशिश और मेहनत और सही करनी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, जिसने किसी गैर कौम की मुशाबहत की वो हम में से नहीं है। गोया तुम जब उनके थाली के चट्टे बट्टे हो तो फिर तुम उन्हीं में से हो अल्लाह के नज़दीक।
जिसने किसी गैर कौम की मुशाबहत की वो हम में से नहीं है, तो दुआलीन और मखदूब के रस्तों से भी बचने की दुआ करनी है और साथ एफर्ट और सही भी करनी। सूरा फातिहा के बाद जो आमीन पुकारी जाती है उसके लिए हदीस के अल्फाज में वादा मौजूद है कि जब कोई शख्स सूरा फातिहा के बाद आमीन पुकारता है और उसकी आमीन फरिश्तों की आमीन के साथ मवाफिक हो जाती है, यानी सिंक्रोनाइज कर जाती है, गोया फरिश्ते भी सूरा फातिहा के बाद आमीन कहते हैं क्योंकि ये दुआ है, उसकी आमीन फरिश्तों की आमीन के मवाफिक हो जाती है तो उसके गुनाह बख्श दिए जाते हैं। तो ये वो आमीन है जिसकी इतनी फजीलत है। लेकिन मैं आगे चलने से पहले ये बात ज़रूरी दरख्वास्त करूंगी कि आज छोटे छोटे फरोई मसाइल हैं कि ऊंची आवाज़ में आमीन कहना है आमीन बिल जहर या नीची आवाज़ में आमीन कहना है, ये इसके ऊपर हमने फिरके बना लिए, हमने झगड़े कर लिए और इन फिरकों वाले जो हैं वो पूरे का पूरा वक्त और पूरा माल और सलाहियतें जो हैं वो ऊंची आमीन कहने वालों की आमीन को नीचा करना और नीची आमीन कहने वाले और पस्त आवाज़ में आमीन कहने वाले जो हैं वो ऊंची वालों की नीची और नीचे वाले ऊंची करने की कोशिश में अपनी सारी सारी जिंदगियां लगा देते हैं और बस इसी को अपनी लड़ाई और अपने इनाद का जरिया बना लेते हैं, गर्दनें काट लेते हैं, मस्जिदों से निकाल देते हैं, झगड़े कर देते हैं। अरे अल्लाह के बंदो, अरे अल्लाह के बंदो, खुदा के लिए होश के नाखून लो, हाथ ऊपर बांध रहे हो नीचे बांध रहे हो, आमीन ऊंची कह रहे हो आमीन नीची कह रहे हो, अरे पढ़ने वाले पढ़ तो नमाज रहे हैं। इस फिक्र को अपनी गालिब फिक्र बनाने की बजाय कि मैं हाथ वहां बंधवा के रहूंगा जहां मैं बांधता हूं, मैं आमीन ऊंची करवा के रहूंगा जो मैं करता हूं, इस फिक्र की बजाय ये देखो कि हमारे माशरे में कितनी गर्दनें ऐसी हैं, कितनी कमरे महरूम ऐसी हैं जो अल्लाह के हजूर झुकी नहीं कभी, कितनी पेशानियां सजदा करती नहीं। बेनमाजियों को नमाज की तरफ ले आइए, बेनमाजियों को नमाज की दावत दे दीजिए। इन सलाता तन्हा अनिल फहशाई वल मुनकर का पैगाम लोगों को पहुंचा दीजिए। अल्लाह हमें दावत और तबलीग में हिकमत और तासीर अता फरमाए, हमें फिरका वारियत की हवा को बुझा के मुत्तहिद और मुत्तफिक उम्मत मुस्लिमा बनने की तौफीक अता फरमाए। सूरह अल फातिहा की फजीलत के लिए मुस्लिम की वो हदीस सही हदीस के अल्फाज हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये हदीस कुदसी है कि अल्लाह सुभाना ताला फरमाता है मैंने नमाज को अपने और अपने बंदे के दरमियान तकसीम कर दिया है। यहाँ नमाज से मुराद सूरा सलात सूरा फातिहा है। मैंने नमाज को अपने और अपने बंदे के दरमियान तकसीम कर दिया है। जब बंदा कहता है अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन तो अल्लाह फरमाता है मेरे बंदे ने मेरी हम्द सना की। फिर बंदा कहता है अर्रहमान रहीम मालिक यौमिद्दीन तो अल्लाह सुभाना ताला फरमाते हैं मेरे बंदे ने मेरी पाकी बुजुर्गी बड़ाई और शान बयान की। फिर बंदा कहता है इय्याका नाबुदु व इय्याका नस्ताईन तो अल्लाह फरमाता है ये मेरे और मेरे बंदे के दरमियान है, यानी हम दोनों का एक म्यूचुअल बॉन्ड और एक म्यूचुअल पैक्ट है। और इसके बाद बंदे का अगली आयत कहने से पहले अल्लाह फरमा देता है कि इसके बाद मेरे बंदे के लिए वो है जो वो मांगेगा। और फिर बंदा मैं आप हम सूरह फातिहा में क्या कहते हैं, हम तो कभी इस ऐलान को महसूस ही नहीं करते, और जब तक हदीस नहीं पढ़ी थी हमें पता ही नहीं था कि हमारे ये दिन सिरातुल मुस्तकीम कहने से पहले, इस दुआ के हाथ फैला के दुआ मांगने से पहले अल्लाह सुभान तआला ये अनाउंसमेंट कर चुका होता है। अल्लाह फरमाते हैं कि इसके बाद अल्लाह फरमा देता है कि मेरे बंदे के लिए वो है जो वो मांगता है। और हम क्या कहते हैं, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लजीना अनअमत अलैहिम गैरिल मग़दूबी अलैहिम वलद्दाल्लीन। तो ये वो दुआ है कि जिसकी कबूलियत दुआ का ऐलान उसकी दुआ के अल्फाज के निकलने से पहले कर दिया जाता है। ये सूरा फातिहा और उसकी फजीलत है, ये सूरा दुआ है। और ये दुआ के आदाब भी जहन नशीन कर दीजिए कि जब इस अंदाज में दुआ मांगी जाती है तो अल्लाह समीउ दुआ दुआ को कबूल जरूर करता है, सुनता भी है और बेहतरीन अंदाज में कबूल भी करता है। अल्लाह सुबहाना ताला हम नमाज में सूरा फातिहा पढ़ें तो इसके मानी और मफहूम पर गौर और तवज्जो करके जहन नशीन करके इसको पढ़ने और इसकी तरबियत हमारी तरबियत का लाजिम हिस्सा और जुज बन जाए। सूरा अल बकरा
मदनी सूरत है 40 रकुआत और 286 आयात पर, तरतीब के एतबार से दूसरे नंबर पर और नजूली एतबार से 86वें नंबर पर आने वाली सूरत है और कुरान की सबसे तवील सूरत है। कुरान की सबसे तवील और सबसे ज़्यादा अहकामात की हामिल सूरत है, इसीलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसका नाम सूरा बकरा तो इस हवाले से है ना कि इसमें गाय का तस्करा है, बनी इसराइल के गाय के ज़िबा करने का हुक्म खुदाबंदी और उनका किस्सा तो सूरा बकरा। लेकिन इसकी फजीलत के हवाले से हदीस के अल्फाज हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हर चीज की एक कोहान, कोहान इज व्हाट, वो जो ऊंट का हम्प होता है ना उसकी बैक के ऊपर, वो उसकी हाईएस्ट पॉइंट होता है, हर चीज की एक कोहान, पीक क्लाइमेक्स अरूज पर जहां चीज होती है, हर चीज की एक कोहान होती है और कुरान की कोहान है सूरा बकरा, क्योंकि इसमें अल्लाह के अहकामात, अल्लाह की हदूद, अल्लाह के अहकामात और तालीमात जो हैं वो अपने पीक पर हैं, अपने अरूज और अपने क्लाइमेक्स पर हैं। कुरान की कोहान है सूरा बकरा और इसमें एक आयत है जो तमाम आयतों की सरदार है और वो है आयतुल कुर्सी। और सूरा बकरा की फजीलत के हवाले से अगर हम देखें तो अल्फाज बहुत ही खूबसूरत से मौजूद हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अज़ज़हरावैन, अज़ज़हरावैन इससे मुराद है दो चमकने वाली सूरतें। ये कौन सी दो चमकने वाली सूरतें हैं? सूरा अल बकरा और सूरा अल इमरान। अज़ज़हरावैन दो चमकने वाली सूरतें, इनको पढ़ा करो क्योंकि क़यामत के दिन किस हाल में आएंगी। हदीस के अल्फाज हैं अल-गमामतानी अस्वदानी अल-खिरकानी मिनत्त्वाइर ज़िल्लतानी, वो क़यामत के दिन इस हाल में आएंगी जैसे दो साइबान, दो बादबान, परिंदों के दो झुंड और वो अपने पढ़ने वालों के ऊपर साया करेंगी। तो गोया ये वो सूरा बकरा है कि जो पढ़ने वाले इसको ज़ौक और शौक से पढ़ेंगे तो ये इंशाल्लाह साइबान बन जाएगी, बादल बन जाएगी और ये वो दिन जब अल्लाह के अर्श के अलावा कोई और साया नहीं होगा तो ये साये का जरिया बन जाएगी। और हदीस मुबारक में ताकीद भी आती है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तिर्मिज़ी में ये हदीस है कि आपने फरमाया अपने घरों को कब्रिस्तान ना बनाओ, अपने घरों को कब्रिस्तान ना बनाओ, जिस घर में सूरा बकरा पड़ी जाती है वहां से शैतान भाग जाता है। फिर एक हदीस के अल्फाज हैं इसे, किसे, सूरा बकरा को, इसे हासिल करना बायस बरकत है और इसे छोड़ देना, इसे हासिल करना बायस बरकत और रहमत है और इसे छोड़ देना बायस हसरत है और बातिल कुव्वतें इसका मुकाबला नहीं कर सकती। तो अपने अजीजों को और अपने प्यारों को इन दिनों में भी ज़रूर ये भरपूर दावत दीजिए कि सूरा बकरा का ना बस 6 दिन का कोर्स है और आज इसको खूब मैसेज को शेयर भी कर दीजिएगा कि कोई हसरत ना रहे किसी को और हमें भी हसरत ना रहे कि कोई इसकी तालीमात से महरूम कर रहेगा और फिर ये कि सब इसकी बरकतों और साद तो को जो है वो समेट भी लें। लोगों से तारुफ करवाया करें, जब सूरा बकरा के सेशन शुरू होते हैं तो जरूरी तारुफ करवाया करें, 6-7 दिनों में दौरे कुरान में हमारी सूरा बकरा मुकम्मल होगी, आ जाओ दौरे कुरान में, सिर्फ सूरा बकरा ही पढ़ लो, उसके बाद इंशाल्लाह अल्लाह सुबहान तआला का ये कलाम ही इतना प्यारा है कि वो खुद ही बंदों को थाम लेता है। तो लिहाजा ये वो उसकी फजीलत। और फिर आपने फरमाया कि कुरान ऐसा सिफारशी है कि इसकी सिफारिश रद्द नहीं होगी। और फिर कुरान क़यामत के दिन जो शाफियों में से बेहतरीन शाफी है वो कौन है? वो कुरान है। तो ये वो सूरा बकरा है जो सिफारिश भी करेगी, जो झगड़ा भी करेगी, जो साया भी करेगी और जो निजात का ज़रिया भी बनेगी। अल्लाह सुबहाना ताला अगले 6 दिन की नशिस्तों में इंशाल्लाह जो हम सूरा बकरा पूरे शौक के साथ रोज़े की हालत में इंशाल्लाह ईमान की हालत में पढ़ेंगे, अल्लाह इसको कबूल फरमा देना। अल्लाह सुबहाना ताला इसके अहकामात को हमें समझने के लिए हमारा सीना खोल देना, उन अहकामात पर बग़ैर शक और तरद्दुद के हमें ईमान और फिर उस पर अतात की तौफीक अता फरमाना और अल्लाह सुबहाना ताला उस अतात में हमें साबित कदमी, पुख्तगी और जो है ऐसा अमल अता फरमाना कि तू उसको कबूल फरमा ले। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अलिफ लाम मीम हरूफ मुकत्तात, इसका मादा कौफ तौईन से है, कता का मतलब है कटा हुआ होना। तो गोया हरूफ मुकत्तात कुरान में वो हरूफ हैं जो ज़ाहिरतन तो यहाँ
जोड़ के लिखे गए हैं, लेकिन हकीकतन ये जुड़े हुए होने के बावजूद जुड़ कर एक लफ्ज़ नहीं बनाते, एक बामानी लफ्ज़ नहीं बनाते, ये हकीकत में अलग अलग कटे हुए हरूफ हैं। कुरान ने, हदीस ने इनको लिखने की वजह, गरज, गायत, मकसद, इनका तर्जुमा कुछ नहीं बताया। कुछ अलिफ लाम मीम से कहते हैं कि अलिफ से अल्लाह और मीम से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुराद है, ये कोई एब्रीविएशंस नहीं है, ना कुरान ने बताया ना हदीस ने बताया। ऑल व्हाट द हदीस सेज अबाउट हरूफ मुकत्तात इज कि जो शख्स हरूफ मुकत्तात को पढ़ता है उसे हर हर्फ के पढ़ने पर 10 नेकियां हैं। वैसे कुरान के एक लफ्ज़ पर जालिका पर 10 नेकियां, अल किताब पर 10, ला पर 10, रईबा पर 10 नेकियां, लेकिन अलिफ लाम मीम में अलिफ पर 10, लाम पर 10 और मीम पर 10। तो दैट इज ऑल व्हाट वी नीड टू नो। इसके अलावा हमें कुरेद टो में जाने और तजस्सुस करने की और खुद से खुद तसव्वुरात अखज करने की कोई जरूरत नहीं है। ऑल व्हाट वी नीड टू डू एंड लिमिट आवरसेल्व्स इज कि जो हरूफ मुकत्तात हैं, जब उनके एक एक हर्फ के ऊपर इतना बड़ा अजर है, तो उनको सही तजवीद के तरीके से, सही मखरज, सही तलफ्फुज और सही कितना खींचना है, नहीं खींचना, शद मद के ध्यान के साथ, सही तजवीद के असूल के साथ अजाग करके बेहतरीन अजर समेटने वाले खुशनसीब बन जाए। ज़ालिकल किताबु, ये किताब ले लो। अल्लाह सुबहाना ताला ने ये किताब देते वक्त ये कहा, ये किताब ले लो, असल में ये क्या है? जब एक शख्स कलमा गो दायरा इस्लाम में दाखिल होता है, कुरान को थामता है, कुरान पढ़ता है, तो सबसे पहले क्या है, अल-फातिहा, कुरान के खोलने वाली, आगाज़ करने वाली सूरत को पढ़ता है और अल्लाह से दुआ करता है, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। तो मेरा रब, सूरा फातिहा क्या है? उसके बाद जब वो हदायत मांगता है, तो हदायत मांगने वाले, सूरा फातिहा पढ़ने वाले के लिए अल्लाह पूरे का पूरा कुरान, ज़ालिकल किताबु ला रैबा फीही हुदल्लिल मुत्तकीन, तुम्हें हदायत चाहिए, ये ले लो पूरे की पूरी किताब, ये ले लो द बेस्ट फॉर्म ऑफ किताब, इससे तुम्हें हदायत मिल जाएगी। कितने असूल और पैगाम है। सबसे बड़ी बात तो ये यकीन रखिएगा कि फिर सूरा फातिहा सूरा दुआ है, इसके बाद दुआ कबूल होती है। और वैसे भी मुफस्सरीन कहते हैं ना कि सूरा फातिहा का और कुरान का ताल्लुक दुआ और जवाब दुआ का सा है। उधर मोमिन दुआ करता है दिना सिरातल मुस्तकीम की, उधर पूरा कुरान थमा दिया जाता है। तो गोया एक तो बात ये अटल हकीकत हो गई कि सूरा फातिहा सूरा दुआ है, इसके बाद दुआ कबूल होती है। दूसरी बात यह कि जब इन आदाब और सलीकों से दुआ मांगेंगे तो समीउ दुआ रब कबूल करता है। तीसरी बात यह कि हदायत की दुआ रद्द नहीं होती। और चौथी बात यह पता चल रही है कि रब हदायत की दुआ को कितना पसंद करता है, और हादी रब कैसे हदायत की तलब और तड़प वालों को। वो जो हदीस है ना कि जब कोई मेरी तरफ एक हाथ आता है तो मैं 10 हाथ आता हूं, चल के आता है तो मैं दौड़ के आता हूं, ये तमाम चीजों की तस्दीक यहां से हो रही है। अल्लाह फरमा रहे हदायत के तालिब, ये लो सारी की सारी किताबें, इसमें तुम्हारे लिए हदायत के नुस्खे हैं, लेकिन हदायत इससे लेने के लिए एक शर्त जरूरी है। क्या करना? ला रैबा फी, इस अल किताब में, इस द बेस्ट बुक ऑफ अल्लाह में क्या ना करना? शक ना करना। वो जब नाजिल की गई थी मक्का के दौर में, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से तो हमें पता चलता है ना कि मुशकी ने मक्का तो हर किस्म का शक करते थे। उनका पहला तो शक ही सबसे बड़ा ये था कि ये कलाम जो है वो नाउजुबिल्ला सुम्मा नाउजुबिल्ला, ये तो अल्लाह का कलाम ही नहीं है। एतराजात की बोछाड़ करते थे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो रातों को हिबर, यसार, बलान, याइश के पास जाते हैं, उनसे उनकी इब्रानी की किताबें सीखते हैं और नाउजुबिल्ला रातों रात उनको ट्रांसलेट करके मन घड़त कलाम अल्लाह की शक्ल में, अल्लाह का कलाम के पेश कर देते। तो ये तो उनका शक था, ये उनका शक था। उनको कहा जा रहा है कि इसके मिन जानिबे इलाही और इसके अल्लाह की तरफ से होने में कोई शक ना करना। ये अल्लाह का कलाम है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से नाजिल किया गया और ये परफेक्ट और महफूज है। लेकिन क्या ये ला रैब सिर्फ उस दौर के मुशरिकीन को कहा गया? नहीं, कुरान के अहकामात सिर्फ उस दौर के लिए नहीं थे, ये तो कयामत तक के लिए, हर दौर के लिए हैं। तो ये जब लारैब कहा जाता है तो ये आज मुझे और आपको कैसे मकसद है? मुझे और आपको कौन सा शक?
हमें तो यकीन है कि ये अल्लाह का कलाम है, हमें तो यकीन है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ वही के जरिए जिब्राइल लेकर आए, हमें तो यकीन है कि ये महफूज है इसका जेर जबर, फिर शक क्या। मैं आपको बताऊं, कुछ कुरान पढ़ने वालों के दिलों में शैतान शक नहीं बल्कि यकीन की हद तक एक वसवसा डाल देता है, यकीन की हद तक एक वसवसा डालता है। और वो क्या डालता है कि ये कुरान जो तुम पढ़ रहे हो, ये कुरान के अहकामात जो तुम सुन रहे हो, अगर तुम इस पर अमल करोगे ना और पूरे के पूरे इसके चार्टर को एक्सेप्ट कर लोगे ना, तो फिर तुम्हें जिंदगी में कोई बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा, कोई माली, कोई माशी, कोई इकोनॉमिकल, कोई सोशल क्राइसिस भुगतने पड़ जाएंगे। और अगर तुम इसको पूरे का पूरा अमल करने लगोगे ना, तो शायद दुनिया के कोई फायदे, तुम्हारी तरक्की, तुम्हारी प्रमोशंस, तुम्हारी तरक्कियां, कामयाबियां, ये सब कुछ जो है तुम इनसे महरूम हो जाओगे। तो ये वो शक और यकीन है जो कुछ कुरान पढ़ने वालों के दिल में शैतान अलका करते हैं और ये वसवसे डाल देता है। तो गोया ये शक निकालना जरूरी है। आज सूरा बकरा की पहली इस नशिस्त में ये शक दिलों से खुरच के निकाल दीजिए। ले लीजिए थोड़ा सा वक्त मुझसे, मैं खामोश हो जाती हूं कुछ देर के लिए, अपने दिलों का महासबा कर लीजिए कि मेरे दिल में कोई शक तो नहीं है कि जो कुरान के अहकामात है इसके हलाल और हराम है, इसकी हदूद है, अगर मैंने इसके मुताबिक अमल किया तो मुझे कोई नुकसान हो जाएगा या मेरे फायदे को, दुनिया के तरक्की के फायदे जो हैं वो मैं उनसे महरूम हो जाऊंगी। अगर कोई शक है तो अपने दिलों का महासबा करके उस शक को खुरच के निकाल दीजिए, क्योंकि अगर ये शक रहा तो फिर कुरान के तालिब इल्म और कुरान का ताल्लुक जो है ना वो मजबूत नहीं हो पाएगा, वो पनपने नहीं पाएगा। शक तो वो दराड़ है, शक तो वो दराड़ है जब दो ताल्लुकात में आ जाती है ना, तो वो ताल्लुक मजबूत नहीं रहता, मुस्तहकम नहीं रहता। दो दोस्तों के, दो सहेलियों के दरमियान शक आ जाए, माँ और बेटी के दरमियान शक आ जाए कि अम्मा उसको ज्यादा मोहब्बत करती है मुझसे, मियाँ और बीवी के दरमियान शक आ जाए, तो इतने करीबी ताल्लुकात में बिगाड़ आ जाता है। अगर साहिबे कुरान, अगर तालिब इल्मे कुरान और कुरान के दरमियान किसी किस्म का कोई शक का दराड़, शक की दराड़ आ गई ना, तो ताल्लुक मजबूत नहीं होगा और फिर इसे हदायत नहीं मिलेगी। अच्छा, खुरच लिए अपने दिलों के शक, निकाल लिया शक अपने दिलों में से, चले आगे। शक निकाल लीजिए बल्कि यकीन और ईमान डाल लीजिए कि अगर मैं और आप इस कुरान को थामेंगे ना, उदखिलू फिस्सिल में पूरे काफतन, पूरे के पूरे दाखिल हो जाएंगे ना, तो वही लोग उलाएका हुमुल मुफ्लिहून है, और वो लोग जो बल्कि इसके मुताबिक पूरा अमल नहीं करेंगे वही उलाएका हुमुल खासिरून, उलाएका हुमुल अक्सरून, सबसे ज्यादा खसारा पाने वाले ही वो है। अल्लाह हमें ये शक निकाल के ये पुख्ता ईमान और यकीन अता फरमा दे। अल्लाह ने फरमाया कि ये किताब ले लो, इस पर शक ना करना, तो फिर ये तुम्हारे लिए एक हदायत बन जाएगी। सबके लिए नहीं, नहीं, किन के लिए? मुत्तकीन के लिए। इंशाल्लाह तक्वा की तो आगे बात होती रहेगी। मुत्तकी वो हैं जो अल्लाह से डर डर के, अल्लाह से बच बच के परहेजगारी की जिंदगी गुजारते हैं, जिनके दिलों को तक्वा से अल्लाह ने माला माल कर रखा है। मुत्तकियों के लिए हदायत, जिनको आखिरत में अल्लाह के हजूर खड़े होने, हिसाब किताब के खुलने, नामा अमाल के तुलने, पुल से रात की जहन्नुम का खौफ और डर है ना, वो मुत्तकी। हम सब चाहते हैं कि हमें से हदायत मिल जाए, तो अल्लाह सुबहाना ताला ने हदायत के लिए तकवा को शर्त लगा दिया, और आगे मुझे और आपको परखने के लिए कि क्या मुझे और आपको हदायत मिलेगी, आगे मुत्तकियों की सिफात दिखा दी। मुत्तकी कैसे होते हैं? अल्लज़ीना युमिनूना, वो लोग ईमान लाते हैं। इन इब्तदाई नशिस्तों में मैं कुछ बुनियादी टर्म्स, जैसे मैंने नाबुदू की बात की, जैसे मैंने रहमान और रहीम का मतलब बताया, मैं बुनियादी कुछ कॉन्सेप्ट्स इसलिए खोल के बताती हूँ ताकि आगे वजाहत करनी ना पड़े और आगे हमें तसव्वुर समझ आता रहे। ईमान का मतलब क्या है? ईमान अमन से है, और इसका मतलब है मान लेना, टू एक्सेप्ट। और ये भी बात जहन नशीन कर लीजिए कि मान लेने से और एक्सेप्ट करने से अमन आ जाता है। कायनात का पूरा निजाम, यूनिवर्स पूरी की पूरी, सूर्य चांद सितारे हवाएं बादल चिरिंद परिंद, अल्लाह को मानते हैं और अल्लाह की मानते हैं, इसलिए तो कायनात में इतना अमन है। तो जिस भी निजाम के अंदर अगर मान लिया जाए तो अमन आ जाता है। घर में अगर बच्चे माँ बाप की मान लेते हैं तो अमन रहता है, बीवी शोहर की मान लेती है तो
अमन रहता है। सड़क के ऊपर ट्रैफिक चलने वाली गाड़ियां ट्रैफिक लॉज को मान लेती हैं तो अमन रहता है। ये ईमान और अमन का ताल्लुक है। ईमान का मतलब है मान लेना। कैसे मानना? सिर्फ नोके जबान से, सिर्फ जबान से मानना या कौलो करार से मानना नहीं, दिल की गहराई से मान के अपने अमल से जिस चीज को माना है उसकी तस्दीक करना, ये ईमान है। ईमान का मतलब है अल्लाह को मानना और अल्लाह की मानना। मसलन मैं आपको मानने का तसव्वुर समझाऊं मिसाल के साथ हमारी रोजमर्रा जिंदगी की। आप देखें कि एक बाप है या एक माँ है, वो अपने बेटे को कहती है कि बेटा उठो नमाज पढ़ लो। जी अम्मा पढ़ता हूँ। फिर थोड़ी देर के बाद वो नहीं उठता अम्मा, फिर कहती है अम्मा बेटा नमाज पढ़ लो। अम्मा जान पढ़ लेता हूँ। फिर वो नहीं पढ़ता अम्मा, फिर तीसरी दफा कहती है बेटा नमाज पढ़ लो, देर हो रही है, वक्त निकल रहा है। अम्मी जान प्यारी, अम्मी जान आप पे जान कुर्बान, अभी पढ़ लेता हूँ, लेकिन पढ़ता नहीं है। अम्मा क्या कहेगी, मेरी बात मान रहे? एक बाप है, वो बेटी से कहता है बेटी जब घर से निकलती हो तो अपने पर्दे का ख्याल और लिहाज रख के मुत्तकियों का लिबास, बाहया लड़कियों का लिबास पहन के निकला करो। अच्छा बजान ऐसे ही होगा। फिर अगले दिन वो निकलता है, वो सड़क पे वैसे बेहयाई का लिबास पहन के। फिर बेटी मैंने तुम्हें कहा था कि बाहया लिबास लिबास तकवा पहन के निकला करो, साते लिबास पहन के निकला करो। अच्छा अब्बा जान ऐसे ही होगा, जैसे आप चाहेंगे वैसे ही होगा, जरूर ऐसे ही करूंगी। अगले दिन फिर वही हाल है, जुल्फे बिखेरे फिर रही है। अब्बा जान फिर तीसरे दिन कहते हैं, फिर कॉलो करा रहे, लेकिन वो बात नहीं मानती। बाप क्या कहेगा? अपनी बीवी से ये बाप और वो माँ अपने शोहर से यही कहेगी ना, क्या करें बच्चों ने नाक में दम कर दिया, कहते रहते हैं बच्चे बात नहीं मानते। अब समझ आया ईमान का मतलब क्या है? अल्लाह, अल्लाह के कलाम और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ही नहीं, उनकी भी मानना ईमान है। हदायत इनको मिलेगी जो इन तीनों को मान के इनकी मानेंगे। और कैसे ईमान लाते हैं? बिलगैब। गैब का मतलब है हर वो चीज जिसे हम अपने फाइव सेंसेस या हवासे खमसा से महसूस नहीं कर सकते। ये हवासे खमसा हमारी साइट, हमारी निगाह, हमारा टेस्ट, हमारी समात, हमारी हेयरिंग, हमारा टच, और फिर ये कि हमारी स्मेल, ये जो है ये हमारी फाइव सेंसेस हैं। और ये फाइव सेंसेस अगर हम देखें तो अल्लाह को ना हम देख सकते हैं, ना सुन सकते हैं, ना छू सकते हैं, ना और बाकी हवासे खमसा से महसूस कर सकते हैं। और यही मामला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से भी है। मतलब आज हमारे लिए तो बिल्कुल ईमान बिल गैब है, और अगर उस दौर के लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी आंखों से देखते भी थे तो उनको वही की कैफियत और नबूवत की उस हालत का तो एहसास नहीं होता था। कुरान अगर हम हाथों से छूते हैं और आंखों से देखते हैं तो फिर भी हमें वही तो हमारे लिए गैब ही है ना। तो मुत्तकी वो होते हैं जो बिल गैब ईमान लाते हैं। और फिर कुरान से हदायत उनको मिलती है क्या जो बस ईमान लाने के बाद तकिया लगा के कुर्सी पर टेक लगा के बैठ जाते हैं कि अब हमारे लिए बख्शिश होगी और हमारे लिए जन्नत होगी? नहीं, वो अमल करते हैं। क्या अमल करते हैं? पहला अमल वो जो क़यामत के दिन पहला सवाल है, वो यकीमुना सलाता, और वो नमाज पढ़ते नहीं हैं, अदा नहीं करते। हाँ क्या करते हैं? कुरान भरा पड़ा है इस बात से, जहां पे भी नमाज का जिक्र कुरान में आएगा पढ़ने का और अदा करने का जिक्र नहीं, कायम करने का जिक्र आएगा। अकीमु सलाता का हुक्म कुरान में 700 दफा आया है, और जकात के साथ अकीमु सलाता व आतु जकाता 70 दफा आया है, लेकिन हमेशा अकीमु सलाता का हुक्म है। नमाज कायम करने का क्या मतलब है? मैं आज बुनियाद बता रही हूं, बार बार नहीं दोहराऊंगी, हर दफा अल्फाज आएंगे तो जहन में दोहरा लीजिएगा। मुफस्सरीन कहते हैं अकीमु सलाता का सबसे पहला मतलब तो यह है मर्दों के लिए बाजमात नमाज की अदायगी। मर्दों के लिए बाजमात नमाज अदा करना हुक्म खुदाबंदी और फरीजाए दीन है। नमाज की फर्ज रकतें मर्दों के लिए बाजमात नमाज के अलावा अदा नहीं होती। बुखारी की सही हदीस के अल्फाज हैं कि आप मस्जिद नबी में थे, अजान दी गई थी, अकामत पुकारी गई थी, आप इमामत के लिए तैयार थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुक्तदियों की तरफ अपना चेहरा मुबारक फेरा और आपने फरमाया कि मेरा दिल चाहता है कि अपनी जगह किसी और को नमाज के लिए खड़ा करूं, यानी इमामत के लिए, और खुद अंगारा लेकर जाऊं और उन घरों को आग लगा दूं।
उन घरों को आग लगा दूं जिनमें मर्द बगैर किसी उजर के बाजमात नमाज के लिए हाजिर नहीं होते। आज मस्जिद मरसिया खां है कि नमाजी ना रहे। घर घर में आग के शोले तो नहीं है, लेकिन लड़ाई के, झगड़ों के, फितने और फसाद के शोले, बेहयाई और उरियानी के शोले, हर किस्म के शोले तो भड़क रहे हैं। कहीं ये बाजमात नमाजों की कमी और कोताही ही तो नहीं है? और फिर अकीमो सलाता का एक वसी मफहूम है जो नमाज के इंतजार से लेकर निफाज़े नमाज तक है। अकीमो सलाता का मतलब यह है कि अपने टाइम टेबल को अल्टर करके नमाज के टाइम टेबल के मुताबिक प्लान किया जाए, नमाज का इंतजार और उसके टाइम की प्लानिंग और मैनेजमेंट की जाए, अजान का जवाब दिया जाए, अजान के बाद के मसनून अस्कार और फिर बना संवार के वजू सुन्नत के मुताबिक करके फिर मसनून दुआएं पढ़ी जाएं, फिर एक खामोश साफ सुथरी पीसफुल क्वाइट जगह का इंतखाब, सातिर लिबास नमाज का लिबास कायम किया जाए, और फिर अकीमुस्सलाता जो है वो तकबीर कहने के बाद अकीमुस्सलाता ये है कि रकू सजूद पोजीशन पोस्चर एटीट्यूड पूरे का पूरा सुन्नत के तरीकों के मुताबिक कायम किया जाए, नमाज के दौरान सही तजवीद का तरीका और लबो लहजा कायम किया जाए, निगाह अपनी जगह पर कायम है, हाथ अपनी जगह पर कायम है, कदम अपनी जगह पर कायम है, और सबसे बढ़ के दिल वही है जहाँ नमाजी है वहाँ कायम है। दिल दिमाग सोचों के लिए पूरी दुनिया जहान में घूमता नहीं फिर रहा, ये अकीमुस्सलाता है। उसके बाद सलाम फेरा, क्या नमाज कायम हो गई? नहीं। मैं कई दफा ये बात कहती भी हूं और महसूस भी करती हूं कि अकीमुस्सलाता का वो हिस्सा जो सलाम फेरने तक है ना वो निस्बतन आसान है, सलाम फेरने के बाद जो अकीमुस्सलाता का पार्ट है ना वो सबसे ज्यादा मुश्किल है। सलाम फेरने के बाद नमाज कायम करने का मतलब यह है कि वो अंदाज, वो रवैये, वो वक्त की पाबंदी, वो पाकी और तहारत, वो सातिर लिबास जो नमाज ने सिखाया था उसको अपनी जिंदगी में कायम किया जाए। ये अकीमुस्सलाता नहीं है कि सातिर लिबास पहन के सर की ओढ़नी लेकर नमाज पढ़ी जाए और सलाम फेरने के बाद उस सर की ओढ़नी को सोफे पर फेंक के कहा जाए बाकी का दिन मैं ये लिबास नहीं पहन सकती। ये अकीमुस्सलाता नहीं है। और फिर अकीमुस्सलाता ये कि जैसे अल्लाह के आगे रकू में सजूद में झुक झुक जा रहे थे तो ये आजजी का रवैया, ये इनकिसारी का रवैया, जिस्मानी तौर पर अल्लाह के आगे झुकने का रवैया बाकी की जिंदगी में क्या है? बाकी की जिंदगी में अल्लाह के आगे सरे तस्लीम खम करने और ओबीडियंस के रवैये में जारी रहेगा। वो जो अल्लाह से कौलो करार किए थे, इया का नाबुदू इया का नस्ताइन अशहदु अल्ला इलाहा, ये कौलो करार जो नमाज में किए थे इनको कायम रखना है, इन पर जमे रहना है, इन वादों को निभाना है। और फिर सबसे बढ़ के वो जो नमाज में हमने अल्लाह सुबहाना ताला के साथ वो पूरे की पूरी बंदगी का तरीका, जो जब्त नफ्स हमने नमाज में डेमोन्स्ट्रेट की थी, उस जब्त नफ्स को अपनी निगाहों को, अपनी जबान को, अपने हाथ पाँव को, अपने दिल को, अपने दिमाग को जब्त में रखने का जो तरीका हमने नमाज में अपनाया था सलाम पेने के बाद, उसको कायम रखना है। क्या हो गई नमाज कायम? अभी भी नहीं हुई। आप कहेंगी क्या जान लेनी है? वो तो कहते हैं ना जान दी दी हुई इसी की थी। हक तो यह है कि हक अदा ना हुआ, अभी भी कायम नहीं हुई। अकीमुस्सलाता के इसके बाद का एक और मरहला यह है कि अपने अपना वो माहौल जहां मेरा दायरा असर है, जहां मेरा रसूख और इन्फ्लुएंस चलता है, अपने मातहतों, अपने सबॉर्डिनेट्स, अपने नायब, अपने जो जेरे असर लोग हैं, जो मेरी औलादें हैं, मेरे मुलाजिम हैं, मेरे सबॉर्डिनेट्स हैं, जो मेरे इन कंट्रोल हैं, जो मेरे अंडर इन्फ्लुएंस हैं, उनकी भी नमाजों का एहतमाम किया जाए। वामुर अहलक बिस्सलात, अपने अहलो अयाल को भी नमाज का हुक्म देना। क्यों? क्योंकि नाबालिग बच्चों की नमाज का हिसाब तो वालिदैन से है ना, बाप घर में और बच्चा नमाज नहीं पढ़ रहा नाबालिग तो उसका हिसाब बाप से है, बाप नहीं है तो बाप की गैर मौजूदगी में माँ उसकी घर की राइया है, माँ से जवाब है। हाँ बालिग हो जाएंगे तो उनसे उनका जवाब तो है, लेकिन अगर माँ बाप ने सिखाया तो इंशाल्लाह उसका अजर है। तो नमाजों से, कुरान से हदायत उस शख्स को मिलती है जो नमाजें कायम करता है, और फिर क्या करता है? जो रिस्क अल्लाह ने दिया है उसमें से वो खर्च करता है, और फिर क्या करते हैं? जो किताब अल्लाह ने तुम पर नाजिल की है उस पर भी ईमान लाते हैं, और जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले नाजिल की गई हैं उन पर भी ईमान लाते हैं। याद रखिएगा, एक तो मोमिन तंग नज़र नहीं होता, तंग दिल नहीं होता, ब्रॉड माइंडेड होता है, और फिर
सब नबियों पर, सब इल्हामी किताबों पर ईमान लाते, और कैसे, लानुफरिकु बैना अहद मिनहुम, और फिर आखरत पर यकीन रखते हैं। कुरान से हदायत उनको मिलती है जो आखरत पर सिर्फ ईमान यानी पुख्ता यकीन रखते। यकीन का मतलब ये है, आखरत पर यकीन का मतलब यह है कि उनको आखरत, उनको सजा जजा हिसाब किताब पुल सिरात जन्नत जहन्नम का इतना पुख्ता यकीन है कि जैसे उनको पता है कि एक खौलते हुए पानी या एक खौलते हुए तेल की प्याली को अगर मुंह से लगाएंगे ना तो मुंह को भून देगा, यकीन है ना इस बात का। उनको यकीन है कि अगर चलती हुई ट्रेन के सामने खड़े हो देंगे तो कुचल देगी, कुछ भी नहीं छोड़ेगी, तो ये यकीन है। तो उनको कयामत का और आखरत का यकीन है। यही लोग जो हैं अपने रब की हदायत पर हैं, और यही लोग फलाह पाने वाले हैं। फलाह किनको मिलेगी? जो कुरान से हदायत पाते हैं। फलाह किनको मिलेगी? जो दुनिया में तकवा के साथ ज़िंदगी गुजारते हैं। और फिर ये देख लीजिए, कुरान से फलाह पाने वाले, कुरान से हदायत पाने वाले मुत्तकियों की सिफात बताई गई हैं। क्या हैं? वो ईमान गैब लाते हैं, नमाज कायम करते हैं, ज़कात देते हैं, और आखरत पर ईमान लाते हैं। अल्लाह हमें फलाह के नुस्खे अता फरमा, हमें अपना तकवा अता फरमा के हमें नुस्खों पर अमल की तौफीक अता फरमा। इन्नल्लज़ीना कफरू, इसमें कोई शक नहीं कि वो सारे के सारे लोग जिन्होंने कुफर किया। आगे चलने से पहले ये बेसिक सी बात आपको ज़रूरी समझाऊंगी कि अल्लाह सुबहाना ताला ने जब ज़ालिकल किताबों का है ना कि ये किताब ले लो, तो उसके बाद अल्लाह सुबहाना ताला ने आगे के कुछ तीन रकुआत में फिर चार किस्म की कैटेगरी के लोगों का तस्करा किया। क्योंकि जो लोग कुरान के साथ किताब इलाही के साथ कनेक्ट करते हैं वो सारे यकसा तो नहीं होते ना, डिफरेंट कैटेगरीज होती हैं डिपेंडिंग अपॉन देयर बिहेवियर, देयर रिस्पॉन्स, देयर एटीट्यूड्स, रवैये मुख्तलिफ होंगे। तो पहला ग्रोह जो अल्लाह ने हमें बता दिया, चार ग्रोह अल्लाह बताएगा, हर ग्रोह का नाम बताया जाएगा, उनकी सिफात, उनकी करेक्टरिस्टिक्स बताई जाएंगी ताकि आइडेंटिफिकेशन आसान हो जाए, और फिर उसके बाद उनकी उनका अंजाम बताया जाएगा। तो पहला ग्रोह तो मुत्तकियों का था, और उनका अंजाम उलाइका हुमुल मुफ्लिहून। अब दूसरी कैटेगरी, वो लोग जो कुफर करते हैं। आज ईमान के बाद कुफर का मतलब भी समझ लीजिए। कुफर बिल्कुल ईमान से एक मुतजाद और एक अपोजिट हालत है। कफरा का मतलब है ढांक लेना, इनकार कर देना, छुपा देना। काफिर किसे कहते हैं? काफिर वो होता है जो अल्लाह के अहकामात या अल्लाह का इनकार करता है। और कुफर के बहुत से दर्जे हमारे यहाँ, तो कुफर कुछ लोग कहते हैं कि काफिर वही हैं जो बुतों को पूजते हैं, जो सूरज चांद सितारों को पूजते हैं, वो काफिर हैं। ये हिंदू काफिर हैं, वो बुद्ध मत काफिर हैं, वो चाइनीज काफिर हैं। हाँ, देयर इज नो डाउट कि वो काफिर है, बट देयर इज मच मोर टू कुफर विच वी नीड टू अंडरस्टैंड एंड कॉम्प्रहेंड। कुफर सिर्फ वो नहीं है, सूरज चांद सितारों को और बुतों को पूजना सिर्फ कुफर नहीं है, कुफर इसके बियॉन्ड भी है। तो कुफर की मुख्तलिफ शक्लें और अंदाज क्या है? एक तो कुफर ये कि कुछ लोग वो हैं जो सिरे से किसी सुपीरियर पावर को, किसी सुपीरियर बीइंग को, किसी क्रिएटर को मानते ही नहीं। ये काफिर है, ये दहरिया लोग हैं, ये एथियस हैं, ये लादीन लोग हैं, ये काफिर है। फिर एक दूसरी कैटेगरी है जो एक सुपीरियर बीइंग और अल्लाह को तो मानते हैं, क्रिएटर का तसव्वुर तो है, लेकिन वो ये नहीं मांगते कि उसने कोई रहनुमाई, उसने कोई नबी, उसने कोई किताबें भेजी हैं, ये भी काफिर है। फिर इसके बाद कुछ वो लोग हैं जो ये तो मानते हैं, ये सब कैटेगरीज हैं डिफरेंट कुफर की। तीसरी कैटेगरी वो है जो मानते हैं कि अल्लाह भी है, एक बड़ी ताकत भी है, उसने नबी भी भेजे हैं, उसने पैगाम रसा भी भेजे हैं, लेकिन बस उनकी हकीकत को जानते हैं, लेकिन उनको सुनना, उनको सुनाना, उनसे सीखना सिखाना, रजू करना, इसको नहीं मानते। क्या हमें नहीं ज़रूरत उनसे रजू करने की? ये भी कुफर है। इससे अगली डिग्री ये कि इन सब को सुनना, इनको जानना, इनको सीखना, इनको पढ़ना पढ़ाना, ये सब मानते हैं। दे कम इन दे रीड द कुरान, दे कम इन दे लिसन टू द हदीस, दे कम इन दे रीड ऑल द अहकामात ऑफ कुरान एंड हदीस, लेकिन इनको पढ़ने के बाद इनकी बातों को मानने से इनकार कर देते हैं। नहीं, ये उस जमाने के लिए सूद हराम था, शराब कहाँ लिखा है कि हराम है, कहाँ लिखा है कि पर्दा जो है उसका तसव्वुर है और चेहरे के पर्दे का कॉन्सेप्ट है। कुरान को मानते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानते हैं, तालीमात को मानते हैं, उनको पढ़ते भी हैं, लेकिन तालीमात को मानने और एक्सेप्ट करने का इनकार कर देते हैं। वैसे भी आज के दौर के लिए नहीं है, लोग चांद पर पहुंच गए, मरीख पर पहुंच गए, आज इसके अंदर चेंजेस करने की और तहरीफात करने की और इस पे इसके ऊपर जो है नए कॉन्सेप्ट्स इख्तियार करने की ज़रूरत है।
ये भी इनकारे हक है, ये भी कुफर की एक शक्ल है। एंड देन बियॉन्ड दैट एक नेक्स्ट डिग्री है जो कुरान और अल्लाह और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को पढ़ते भी हैं, समझते भी हैं और कहते भी हैं, हाँ वैसे जो लिबास कुरान सिखाता है ना वो है तो ठीक ही, जो सूद से रोकता है वो है तो दुरुस्त ही, यानी उनकी हकानियत को भी मानते हैं, उनको मानते भी हैं कि सही है, लेकिन बस फिर अमल करने से अपनी सुस्ती, अपनी ऑब्स्टिनेसी, अपनी डिटाई या पता नहीं किन किन वजूहात जिनकी मैं आगे निशानदेही करती हूँ, उन पर सारा कुछ मानने और एक्सेप्ट करने और उनको दुरुस्त होना भी मानने के बावजूद उन पर अमल करने का इनकार करते हैं, ये भी कुफर है। कुरान को सुनना, जानना, मानना, सीखना, पढ़ना और फिर अपने आप को उसके रंग में रंगने और उसके अहकामात की समेना व अतवाना करने का इनकार करना, रिफ्यूजल टू एक्सेप्ट अकॉर्डिंग टू द टीचिंग्स ऑफ कुरान एंड हदीस, ये भी एक शक्ल का कुफर है। और ये बात याद रखिएगा, जितने अहकामात का इनकार ज्यादा होगा उतना कुफर का रंग गाढ़ा होगा, और जितने अहकामात का इनकार कम होगा उतना कुफर का रंग हल्का, परसेंटेज और शरा हल्की होगी, लेकिन रंग होगा जरूर। अल्लाह हमें इनकार हक से बचा। اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتناب। तो अल्लाह ने अब यहाँ पर दूसरा गिरोह काफिरों का तस्करा फरमाया कि उन बातों को मानने से इनकार कर दिया, उनके लिए बराबर है, इन काफिरों के लिए बराबर है, खा उन्हें तुम खबरदार करो या ना करो, बहरहाल वो मानने वाले नहीं है। अल्लाह ने उनके दिलों, उनके कानों पर मोरें लगा दी और उनकी आंखों पर पर्दा डाल दिया, वो सख्त सजा के मुस्तहिक हैं। कुफर और इनकार हक की जो वजूहात, एक तो लाइल्मी है ना कि पता ही नहीं है, लेकिन कुरान पढ़ने वालों में तो ये वजह नहीं है। उसके बाद इनकार हक और कुफर की जो वजूहात हैं वो दिनों पे लिख भी लीजिए और मुहासबा कर भी लीजिए। पहली वजह जिद और ढिटाई, जिद ढिटाई ऑब्स्टिनेसी एंड स्टबर्ननेस। दूसरी वजह अनानियत, ईगो प्रॉब्लम, ईगो को इशू बना लेना। तीसरी वजह तकब्बुर और घमंड, अपने रवैये, अपने अंदाज, अपने लिबास, अपनी रसूमात को नाउज़ुबिल्लाह कुरान और हदीस के अहकामात के मुकाबले में बेहतर और ज्यादा करेक्ट और ज्यादा तरक्की का जरिया समझना, ये तकब्बुर और घमंड है। और फिर अगली वजह हुब्बे दुनिया, लव ऑफ दिस वर्ल्ड, हुब्बे दुनिया, दुनिया की मोहब्बत, चाहे वो माल की मोहब्बत है, हुकूमत इक्तदार की मोहब्बत है, शोहरत की मोहब्बत है, किसी भी दुनिया या दुनिया की रिचेज या तरक्कियों की मोहब्बत है, ये हुब्बे दुनिया जो है ये आंखों का पर्दा, कानों का डाट, दिलों की मोहर, ये यही जज्बात हैं। अल्लाह ने कहा ये अंधे हैं, बहरे हैं, ये क्या है, वलहुम अज़ाबुन अज़ीम, ये दूसरा गिरोह और उसका अंजाम। फिर तीसरा गिरोह वमिनन्ना से, अल्लाह फरमा रहे कि लोगों में से कुछ ऐसे हैं जो कहते तो हैं कि अम्मा अल्लाह और आखरत पर ईमान लाए हैं, हालांकि दर हकीकत वो मोमिन ही नहीं है, वो अल्लाह और ईमान लाने वालों के साथ धोखाबाजी कर रहे हैं, मगर दरअसल वो खुद अपने ही साथ धोखा कर रहे हैं और उन्हें उसका शऊर ही नहीं है। अब ये तीसरा गिरोह है जिसके बारे में अल्लाह तबसरा फरमा रहे कि देर इज़ अ ग्रुप ऑफ पीपल जो कहता है कि हम ईमान लाए हैं, उन्होंने कलमा पढ़ा है, वो अपने इस्लाम का इकरार भी करते हैं, दावा भी करते हैं, ऐलान भी करते हैं, लेकिन अल्लाह के नज़दीक उनका इस्लाम और उनका मुस्लिम होना गोया काबिल कबूल और एक्सेप्टेबल ही नहीं है। वो तो प्रचार कर रहे हैं पर अल्लाह उनके इस्लाम और मुस्लिम होने को एक्सेप्ट नहीं कर रहा, ये कौन से लोग हैं? अल्लाह कह रहे हैं फी कुलूबिहिम मरज़ुन, उनके दिलों में एक मरज है, फज़ादहुमुल्लाहु मरज़ुन, उनकी मरज को अल्लाह ने बढ़ा दिया, और वलहुम अज़ाबुन अलीम, उनके लिए दर्दनाक अज़ाब है। ये कौन सा मरज है, ये कौन सा मरज है? ये निफाक का मरज है। और शख्स बीमार को क्या कहते हैं? मुनाफिक कहते हैं, और मुनाफिक का अंजाम बताया जा रहा है वल्लाहुम अज़ाबुन अलीम, उसके लिए दर्दनाक अज़ाब है। ये तीसरी कैटेगरी है जिनका ईमान अल्लाह के नजदीक एक्सेप्टेबल ही नहीं है, मुनाफिक, और उनका अंजाम ये है कि दर्दनाक अंजाम। इनकी सिफात बताने से पहले वलहुम अज़ाबुन अलीम इनको क्या मिलेगा वो मैं बात करने से पहले बताऊंगी, ताकि जब हमें अजाब पता चल जाएगा फिर हम ज्यादा खुले कानों और खुले दिल के साथ सुनेंगे कि ये चीजें दिलों में रासिख हो जाए। मुनाफिक का अंजाम अल्लाह ने सूरा निसा की आयत नंबर 140 में फरमाया है, इन्नल्लाहु जामिउल मुनाफिकीन वल काफिरीन फी जहन्नम जमीअन। इसमें कोई शक ना करना कि अल्लाह जमा करेगा सारे के सारे मुनाफिकों को और सारे के सारे काफिरों को जहन्नम की आग में, सबको। और माइंड यू, पहले मुनाफिकों का नाम है फिर काफिरों का नाम है, और जो चीज पहले डाली जाती है वो नीचे होती है और काफिर ऊपर होंगे।
ये तो मैं अखज़ करी हूँ ना, अगली आयत में कैटेगोरिकली बता भी दिया गया। सूरह निसा की फिर आयत नंबर 145 में अल्लाह ने फरमाए इन्नल मुनाफिकीना, इसमें भी कोई शक ना करना कि सारे के सारे मुनाफिक, इन्नल मुनाफिकीना फिद्दर्किल असफली मिनन नार फलन तजिद लहुम नसीरा, इसमें कोई शक और शुबा है ही नहीं, दिलों में से तरद्दुद खुरच के निकाल दो कि सारे के सारे मुनाफिक जहन्नुम के सबसे निचले दर्जे में होंगे। कोई निकालेगा नहीं, लन ताजिदा लहुम नसीरा, तुम उनका कोई हेल्पर, कोई सिफारशी, कोई मददगार नहीं पाओगे। ये निफाक है और ये अजाबुन अलीम है, ये मुनाफिक का अजाबुन अलीम है कि जहन्नुम का सबसे निचला दर्जा और फिर उनका कोई हेल्पर ही नहीं है, कोई निकालने वाला ही नहीं है। ये क्या है? अल्लाह फरमा रहा है कि ये किसका रोग है? निफाक दिल की बीमारी है। कार्डियक प्रॉब्लम से तो हम वैसे ही बहुत डरते हैं ना, दिल का रोग है। याद रखिएगा, निफाक का बीज सबसे पहले दिल में पड़ता है और फिर वो दिल में घर कर जाता है और शख्स का दिल जो है वो मुनाफिक का दिल बन जाता है। और ये सिर्फ एक कार्डियक प्रॉब्लम नहीं है, ये तो एक कैंसर की तरह का रोग भी है। जब ये मर्ज दिल में जाता है, दिल में जड़ें पकड़ लेता है, तो फिर यहाँ से दिल से वो सारे जिस्म में, जैसे कैंसर की सेकेंडरीज जो हैं वो मेटास्टेसाइज करके सारी बॉडी में फैलती है ना, फिर ये निफाक दिल में से, मुनाफिक के दिल में से निकल के उसके सारे जिस्म में जाता है। उसका हाथ मुनाफिक के हाथ, उसके पाँव मुनाफिक के पाँव, उसकी जबान मुनाफिक की जबान, उसकी निगाहें मुनाफिक की निगाहें, और वो सारा जिस्म मुनाफिक का जिस्म बन जाता है। ये दिल की मर्ज भी है और ये कैंसर की तरह, ये कैंसर की तरह मोहलक और फैल जाने वाली और जड़ें डाल के सेकेंडरीज के साथ सारे जिस्म को मुलव्वस करने वाली है। और मैं तीसरी बात आपको बताऊं, ये वबाई मरज भी है, छूछात से एक दूसरे को लगती भी है। जैसे आज ये कोरोना से डर रहे हैं ना, तो निफाक से डरना सबसे ज्यादा जरूरी है। ये एक मुनाफिक से दूसरे मुनाफिक को लगती है, मुनाफिकाना सोबत और माहौल से लगती है, मुनाफिकाना यारानों से लगती है, मुनाफिकाना एनवायरनमेंट से कैच हो जाती है। ये वबाई भी है, छूछात से स्प्रेड होती है। इसीलिए तो अल्लाह कुरान में भरा पड़ा है, अल्लाह मुनाफिकों की सिफात कुरान में दिखाता है, अल्लाह मुनाफिकों की सिफात कुरान में दिखाता है, हदीस में बताता है। इसका मकसद ये नहीं है कि हम लोगों को मुनाफिकत का लेबल लगाने लगे, अपनी किसी देवरानी, अपनी जिटानी, अपनी किसी भाभी, अपनी नंद को कहें हाँ लगती तो पक्की मुनाफिक है, या वो तो है ही पक्की मुनाफिक। ये जो मुन्निफाक की सिफात हमें कुरान में बताई जाती हैं, आज भी आगे भी पढ़ाई जाएंगी, एक फहरिस्त जरूरी बना लीजिएगा। उसका मकसद ये होता है कि हम अपना महासबा करें, और अगर अपने अंदर, क्योंकि निफाक से बचने का या किसी भी बीमारी से बचने का तरीका क्या होता है, किसी भी बीमारी के बचने के दो मरहले होते हैं ना, एक प्रिवेंशन और फिर डायग्नोसिस और ट्रीटमेंट। तो हमेशा प्रिवेंशन के लिए भी उसकी सिफात और उसके साइंस एंड सिम्टम्स का पता होना जरूरी होता है, ताकि अगर साइंस एंड सिम्टम्स नजर आए तो बर वक्त उनका इलाज हो, उनकी तशखीस हो, उनका डायग्नोसिस और ट्रीटमेंट हो। तो प्रिवेंशन के लिए और उसके लिए, इसीलिए सिफात बताई जाती है कि हम किसी माहौल में देखें तो उससे अपने आप को बचा ले, उसके ऊपर निफाक का लेबल ना लगाएं, लेकिन अपने आप को और अपनी औलाद को सोबत और माहौल से बचा लें उसके असर से। और फिर यह कि अगर अपने अंदर ये अलामतें देखें तो इस्तगफार करके इस्लाह करें, कद अफलह मन तज़क्का, बस किया करें। तो यहां पर फिर अब आज देखेंगे कि निफाक की अलामतें क्या है, मुनाफिक क्या करता है। सबसे पहले बेमा कानू यक्सिबून, वो झूठ बोलते हैं। मुनाफिक की पहली सिफत यह है कि वो झूठ बोलते हैं, कुरान में भी हदीस में, और हदीस बताती है कि मोमिन के अंदर जो एक सिफत नहीं होती, दो सिफतें नहीं होती, उनमें से एक ये कि मोमिन झूठा नहीं होता। मोमिन के अंदर ये उमुल खबाइस नहीं होता, वो झूठा नहीं होता। मुनाफिक झूठ बोलता है। बुखारी और मुस्लिम की मुत्तफिकुन अलैह हदीस, आयतुल मुनाफिकु रुबा, मुनाफिक की चार अलामतें हैं। हदीस बताती है कि अगर वो चारों अलामतें हैं तो वो पक्का मुनाफिक है, और अगर वो कुछ एक अलामत है तो फिर उसके अंदर निफाक है जब तक वो उनको छोड़ नहीं देता। इज़ा हदसा कज़बा, बात करता है तो झूठ बोलता है, इज़ा अहदा अहद करता है तो अखलफा गदरा, तोड़ देता है, वादा खिलाफी करता है, इज़ा तुमना खौना, जब अमानत दिया जाता है तो खयानत करता है, इज़ा खौसमा फजरा, जब बात करता है तो फट पड़ता है, लड़ाई और झगड़ा करता है तो गाली बकता है, बकवास करता है और फट पड़ता है। ये मुनाफिक की चार अलामतें। मुस्लिम की हदीस में आता है कि आपने फरमाया चाहे वो नमाज पढ़ता है, चाहे वो रोजा रखता है, चाहे वो हज करता है, ये मुनाफिक है। मुनाफिक की दूसरी सिफत अल्लाह फरमा रहे कि जब उनसे कहा जाता है कि जमीन में फसाद बरपा ना करो, तो उन्होंने यही कहा कि हम तो इस्लाह करने वाले हैं, खबरदार हकीकत में यही लोग मुफसिद हैं, मगर उन्हें शऊर नहीं। मुनाफिकों की दूसरी सिफत जो यहां पर कुरान में बताई जा रही है, फसाद करते हैं।
अपने अपने दायरे कार में फितना करते हैं, फसाद करते हैं। और फितने के लिए तो अल्लाह ने फरमाया ना, वल फितना तो अशद्दु मिनल कत्ल, ये तो कत्ल से अकबरु मिनल कत्ल, ये तो कत्ल से बड़ी बात। ये फितना करते हैं, फसाद करते हैं, लड़ाइयां झगड़े, और जिस जिस को जितनी जितनी हकूमत और दायरा कार दिया है, अगर मुनाफिक एक मुल्क का हाकिम है तो वो पूरे मुल्क और रियासत के अंदर फितना फसाद बर्पा करता है। अगर सरबराह है, किसी हेड ऑफ डिपार्टमेंट है, तो अपने डिपार्टमेंट के अंदर, अपने मातहतों के अंदर फितना फसाद करता है। अगर घर का मर्द है राई है, या औरत है राई है, और अपने घर में फितना फसाद और लड़ाइयां झगड़े डलवाता है, तो उसके अंदर एक निफाक का रंग है। बिलीव यू मी, अगर एक खातून है, इबादत गुजार है, तहज्जुद गुजार है, रोजेदार है, लंबी सी तस्बीह लटकाई हुई है, बड़ी अल्लाह सुबहाना ताला की इबादत गुजार खातून है, लेकिन वो इन तमाम चीजों के साथ एट द सेम टाइम अपने बेटे और अपने बहू के दरमियान लड़ाई और झगड़ा डाल रही है, चुगलियां करके, गीबतें करके उन दोनों को लड़ाने का काम कर रही है, तो उसके अंदर क्या है? आई एम वेरी सॉरी टू से, उसके अंदर अभी निफाक है, उसके अंदर अभी निफाक का रंग है। और सिमिलरली अगर एक नौजवान लड़की है, वो कुरान का दर्स देती है, दावत देती है, तबलीग करती है, बहुत सी नेकियां करती है, बहुत सोशल वेलफेयर का काम करती है, लेकिन एट द सेम टाइम घर में आके अपने शौहर को उसकी माँ से खाइफ और बदगुमान, उसके भाई से लड़ाती है, उसकी बहन से उसका रिश्ता काटती है, तो क्या है उसके अंदर निफाक का रंग है? अल्लाहुम्मा तौहिर कल्बी मिनन निफाक। फिर तीसरी सिफत है कि जब उनसे कहा जाता है कि जिस तरह दूसरे लोग ईमान लाए हैं उस तरह तुम भी ईमान लाओ, तो वो यही जवाब देते हैं कि हम बेवकूफ़ों की तरह ईमान लाएं। गोया मुनाफिक की अगली सिफत यह है कि पूरे के पूरे अल्लाह के अहकामात को मान लेने को बेवकूफ़ी समझते हैं, हमाकत समझते हैं। ईमान लाने वालों को क्या क्या कहते हैं? तो फनेटिक हैं, ये तो फंडामेंटलिस्ट हैं, ये तो ऑर्थोडॉक्स हैं, ये तो सरफिरे हैं। गोया उनको ये सब कुछ कहते हैं और खुद अपने आप को कहते हैं हम कोई बेवकूफ़ है कि हम इनकी तरह फंडामेंटलिस्ट और फनेटिक बन जाए। खबरदार रहो, हकीकत में तो ये खुद बेवकूफ़ है मगर ये जानते नहीं। जब ये अहले ज़बान ईमान से मिलते हैं तो कहते हैं कि हम ईमान लाए हैं, जब अलैदगी में अपने शैतानों से मिलते हैं तो कहते हैं कि असल में तो हम तुम्हारे साथ थे और उनसे तो हम महज मजाक कर रहे थे। अल्लाह उनसे मजाक कर रहा था और वो उनकी रस्सी दराज किए जा रहा था और अपनी सरकशरी में अंधों की तरह भटके चले जा रहे थे। गोया याद रखिएगा, अब चौथी सिफ्त मुनाफिकों की बताई जा रही है, उनके जाहिर और बातिन में फ़र्क है, उनके कॉल और फेल में तजाद है, कहते कुछ है करते कुछ है, अंदर बाहिर का फ़र्क जो है ये निफाक की अलामत है। गोया यहाँ पर तो आपने निफाक की चार अलामतें पढ़ ली, मैंने आपको एक हदीस भी सुना दी जिसमें चार अलामतें, गोया कुल 7-8 अलामतें हमने पढ़ ली। अब कुछ और हदीस सुन लीजिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये मुनाफिक की नमाज है, बुखारी की हदीस है, ये मुनाफिक की असर की नमाज है कि बेटा सूरज को तकता रहता है। व्हाट डज दिस मीन? कि बगैर वजह के सुस्ती कर रहा है, काहिली कर रहा है, कोई इन्वॉल्वमेंट, कोई कमिटमेंट, कोई मसरूफियत है ही नहीं है, फारिग बैठा हुआ सूरज को तक रहा है। आज सूरज को नहीं तक रहा, टीवी स्क्रीन को तक रहा है, मैच देख रहा है, कुकिंग शो देख रहा है, बगैर वजह के नमाज असर को ताखीर कर रहा है, वो बैठा सूरज को तकता रहता है। यहाँ तक कि सूरज जब सर्दी को हो जाता है तो फिर वो उठता है और वो नमाज पढ़ता है, और नमाज क्या पढ़ता है, चार ठुंगे मारता है और उसमें भी अल्लाह को कम ही याद करता है। ये सारी की सारी नमाज का पैकेज जो है ये मुनाफिकाना अंदाज है। और फिर आपने फरमाया कि फजर और इशा की नमाज मुनाफिक पर भारी है, फजर और इशा की नमाज मुनाफिक पर भारी है। और बस आखिरी हदीस यहाँ पे सुनाऊंगी। आपने फरमाया कि वो शख्स जो इस हाल में जिंदा रहा कि ना उसने जिहाद किया, ना माल से, ना कलम से, ना जान से, ना तलवार से, किसी भी तरीके से नहीं, वो शख्स जो इस हाल में जिंदा रहा कि ना उसने जिहाद किया और ना ही जिहाद की ख्वाहिश उसके दिल में पैदा हुई, सोचा भी नहीं कि भाई ये भी कोई करने का काम था, ना उसने जिहाद किया और ना ही जिहाद की ख्वाहिश उसके दिल में पैदा हुई, वो निफाक की हालत में मरा। अंजाम कुरान ने सूरह बकरा में और सूरह निसा में बड़ा हैबतनाक बताया है, लेकिन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मत से मोहब्बत का तकाजा है कि हर ऐसे अंजाम से बचने की दुआ सिखाती है। निफाक से बचने की बड़ी खूबसूरत दुआ है, अल्लाहुम्मा तुहिर कल्बी मिनन निफाकी व अमली मिनर रियाई व लिसानी मिनल कज़बी व आईनी मिनल खयानती इन्नका तालमो मन खाइना तिल ऐनी वमा तुहफि सुदूर। सारे के सारे जो निफाक के कॉम्पोनेंट्स हैं उनसे बचने की दुआ, और अल्लाह मेरे दिल को निफाक से बचा ले, क्योंकि निफाक बुनियादी तौर पर दिल से शुरू होता है। ये करने के बाद फिर अल्लाह
दो मिसालें देकर दो किस्म के मुनाफिकों का तस्करा करेंगे। अल्लाह ने फरमाया, ये वो लोग हैं जिन्होंने हदायत के बदले गुमराही खरीद ली, यानी कलमा पढ़ा था लेकिन निफाक की हालत में आके गुमराही खरीद ली, मगर ये सौदा उनके लिए नफा बख्श नहीं है और हरगिज सही रास्ते पर नहीं है। उनकी मिसाल ऐसी है जैसे एक शख्स ने आग रोशन की और जब उसने सारे माहौल को रोशन कर दिया तो अल्लाह ने उनका नूर बसीरत सल्ब कर लिया और उन्हें इस हाल में छोड़ दिया कि तारीखियों में उन्हें कुछ नजर नहीं आता। ये बहरे हैं, गूंगे हैं, अंधे हैं, ये अब नहीं पलटे। ये जो मिसाल दी जा रही है, पहले मिसाल की जो कैफियत है वो देख लीजिए कि अल्लाह सुभाना ताला फरमा रहे हैं कि एक शख्स है जिसने रोशनी की। ये रोशनी करने वाला शख्स कौन मुराद है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नबूवत की का मामला हुआ और फिर कुरान की आयात की किरणें पड़ी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कल्बे मुबारक अल्लाह की हदायत से मुनव्वर हो गया और फिर वो जो फरमाया गया ना, उतर के हिरा से सुए कौम आया और एक नुस्खाए कीमिया साथ लाया, वो बिजली का कड़का था या सौते हादी, तो ये वो नुस्खाए कीमिया, ये वो नूर था, ये रोशनी थी हदायत की, कुरान की तालीमात की। आप सराजम मुनीरा बन गए, आप चमकता हुआ चिराग बन गए, आपका सीना कुरान की तालीमात से मुनव्वर हो गया, आपने मक्का का माहौल मुनव्वर किया। ये रोशनियाँ जब सहाबा पर पड़ी तो सहाबा रोशनी के मीनार बन गए, सहाबियात रोशनी की कंदीलें बन गई और फिर नूर नूर से चलता चला गया। लेकिन इस रोशन और मुनव्वर माहौल में एक शख्स ऐसा था जो इस नूर से उसने समेटा तो था, कलमा पढ़ा तो था, लेकिन जिद और ढिटाई की बुनियाद पर, ऑब्स्टिनेसी की बुनियाद पर अपने आबाओ अजदाद के जो पुराने अकीदे थे ना, उसको इसने दुरुस्त नहीं किया। ये अकीदे का मुनाफिक है, तो लिहाजा फिर नूर के माहौल में होने के बावजूद अल्लाह ने इसका नूर बसीरत सल्ब कर लिया था और इसके लिए जिसने अकीदा दुरुस्त नहीं किया था, ये अकीदे का मुनाफिक है। अल्लाह ने फरमाया, सुम्मुम बुक्मुम उम्युम फहुम ला यरजियून, इसकी जिसने अपना अकीदा दुरुस्त नहीं किया उसके पलटने का कोई इम्कान नहीं। तो इसलिए ये बात याद रखिएगा, अकायद को दुरुस्त करना बहुत अहम है। सूरा अलनाम में और सूरतों में इंशाल्लाह मैं अकीदे पर बात करूंगी, अकीदा तौहीद पर, अकीदा रसालत पर, अकीदा आखरत पर, अकीदा शिफात पर बात करूंगी। तो खुले दिल और दिमाग से सुनिएगा, क्योंकि अगर अकीदा दुरुस्त ना हुआ तो ला यरजिउन की कैफियत का इम्कान है। अल्लाह हमें अकायद को दुरुस्त करने और निफाक से बच के मुस्लिम मोमिन बनने की तौफीक अता फरमाए। फिर अल्लाह ने फरमाया, फिर उनकी मिसाल ऐसी समझो कि आसमान से ज़ोर से बारिश हो रही है और उसके साथ अंधेरी घटा और कड़क और चमक भी है। ये बिजली के कड़ाके सुनकर अपनी जानों के खौफ से कानों में उंगलियां डाल लेते हैं और अल्लाह इन मुनकरीन हक को हर तरफ से घेरे हुए। चमक से उनकी हालत ये हो रही है कि गोया अनकरीब बिजली उनकी बसारत ही उचक लेगी और जब ज़रा सी रोशनी उन्हें महसूस होती है ना तो इसमें दूर तक चल लेते हैं और जब अंधेरा जाता है तो खड़े हो जाते हैं। अल्लाह चाहता, यानी इनकी समात और बिसारत सलब नहीं की गई, अल्लाह चाहता तो उनकी समात और बिसारत बिल्कुल ही सलब कर लेता, वो हर चीज पर कादिर है। अब पहले अगर मिसाल मैं मुख्तसरन बताऊं कि एक अंधेरी तूफानी रात का मुसाफिर है और वो जब चल रहा है तो बिजली कड़कती है तो बिजली की कड़क से वो मौत के डर से अपनी उंगलियां कानों में ठूंसता है और फिर जब रोशनी होती है तो चलता है और अंधेरे में रुक जाता है। असल में ये बात कुरान में याद रखिएगा कि बारिश की तशबीह जब दी जाती है ना कुरान में, तो बहुत दफ़ा इससे मुराद कुरान की तालीम की नशिस्त होती है, क्योंकि बारिश भी बारान रहमत है और कुरान की तालीम भी बारान रहमत ही की तरह मुर्दा दिलों पर बारिश बरसात हदायत का जरिया बनती है। तो बहरहाल कुरान की तालीम, इस मिसाल से मुराद एक वो शख्स है जो कुरान की तालीम की नशिस्त और महफिल और सोहबत से जुड़ा है। जब ये कुरान पढ़ता है, आपने कई दफा लोग, ये जो कहा जा रहा है ना कि वो कानों में उंगलियां ठूंस लेते हैं, आपने कई दफा जब कुरान की दावत दी जाती है या कुरान की बातें या आयात या अहकामात बताए जाते हैं तो लोग आके से कहते हैं, ना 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 ना, हमें ना बताओ,
ना हम सुनेंगे ना हम सुनेंगे ना हमें अमल करना पड़ेगा ताकि हम अल्लाह के यहाँ जवाब दे तो नहीं होंगे कि हमें पता था तो हमने क्यों अमल नहीं किया। ये बिल्कुल वो कैफियत है, ये मुनाफिकाना अंदाज। और फिर आपने अल्लाह सुबहाना ताला यहाँ पे ये बता रहे कि जब कुरान की तालीमात की महफिल में वो कुरान का तालिब इल्म बैठता है, उस पर कुरान के अहकामात आते हैं, तो कुछ अहकामात तो रोशनी कर देते हैं, हल्के फुल्के होते हैं, उन पर चलना आसान होता है, तो इन रोशनी करने वाले अहकामात को वो बड़ी आसानी से, सहूलत से, आसान अहकामात को अपना लेता है। लेकिन जब वो कुरान पढ़ रहा होता है तो कुरान की समात और लर्निंग के दौरान कुछ कुरान के अहकामात ऐसे आते हैं जो उसके आसाब पर, उसके हवास के ऊपर बिजली की कड़क की तरह गिरते हैं। और ये मैं आपको आगे चलने से पहले बता दूं, मुख्तलिफ लोगों के लिए मुख्तलिफ कुरान के अहकामात बिजली की कड़क बनते हैं। किसी के लिए सूद का अहकाम हुक्म मुश्किल होगा, किसी के लिए पर्दे का हुक्म मुश्किल होगा, किसी के लिए गीबत छोड़ना बहुत मुश्किल होगा, किसी के लिए झूठ या वादे को निभाना बड़ा मुश्किल होगा। तो ये मुख्तलिफ लोगों के लिए मुख्तलिफ अहकाम उनके हिसाब के ऊपर बिजली की कड़क की तरह जब गिरते हैं तो फिर मुश्किल अहकाम में वो ठिठक के वहीं रुक जाते हैं और अपने अमल में कदम रोक देते हैं। ये गोया मुनाफिक है। कौन है फिर मुनाफिक इस मिसाल की रूह से कि जब कुरान पढ़ते, कुरान सीखते और समझते वक्त आसान आसान अहकाम आते हैं, सहल अहकाम आते हैं, तो उनको तो वो ले लेता है, लेकिन जब मुश्किल भारी कड़वे कसैले अहकाम आते हैं तो उनको छोड़ देता है। हाँ, ठंडा ठंडा मीठा मीठा दीन लेने वाला, मुश्किल भारी कड़वे कसैले अहकाम छोड़ देने वाला, ये निफाक है। अल्लाहुम्मा तुअख्खिर कल्बी मिनन निफाकी व अमली मिनर रियाई व लिसानी मिनल कज़बी व आईनी मिनल खयानती। तो ये तीन लोगों के गिरोह अल्लाह ने बताए और इनका अंजाम। आगे फिर अल्लाह बंदगी की दावत दे रहे हैं, लोगों बंदगी इख्तियार करो। किसकी? उस रब की जो तुम्हारा और तुम्हारे से पहले गुजरे हुओं का सबका खालिक है। तुम्हारे बचने की तवक्को इसी सूरत में हो सकती है। वही तो है जिसने तुम्हारे लिए ज़मीन का फर्श बिछाया, आसमान की छत बनाई, ऊपर से पानी बरसाया और इसके ज़रिए से हर तरह की पैदावार निकाल कर तुम्हारे लिए रिस्क बहम पहुँचाया। बस तब तुम ये जानते हो तो दूसरों को अल्लाह का मद्दे मुकाबिल ना बनाओ। और अगर तुम्हें इस बात में शक है ना कि यह किताब जो हमने अपने बंदे पर उतारी है ये हमारी है या नहीं, तो इसकी मानिंद एक ही सूरत बना लाओ, अपने सारे हमनवाओं को बुला लो, एक अल्लाह को छोड़ के बाकी जिस जिस की मदद चाहे ले लो। अगर तुम सच्चे हो ना तो ये काम करके दिखाओ, लेकिन अगर तुमने ऐसा ना किया और यकीनन कभी कर भी नहीं सकोगे तो डरो उस आग से। ये जो मुशकीन मक्का कहते थे ना कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने घड़ लिया है, तो उसके एतराज़ के जवाब में अल्लाह सुबहान ताला ने कुरान में 5 दफ़ा ये चैलेंज किया है कि जाओ तुम समझते हो कि नबी अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने घड़ लिया तो जाओ तुम भी घड़ लो, तुम अकेले घड़ो, अपने साथियों को बुला लो, घड़ लो, कहीं आया किस जैसे एक सूरत घड़ो, कहीं आया किस जैसे एक आयत घड़ लाओ। तो मुख्तलिफ दफ़ा ये चैलेंज आया, 4 दफ़ा मक्की सूरतों में आया है और 1 दफ़ा मदनी सूरत में आया है। मदनी सूरत में ये सूरा बकरा में चैलेंज आया है। वो पहले 4 दफ़ा के चैलेंज नज़ूली एतबार से इससे पहले थे, ये नज़ूली एतबार से आखिरी दफ़ा आया है, लेकिन कुरान की तरतीब के एतबार से ये सबसे पहली दफ़ा आ रहा है। ये चैलेंज 1400 सालों से मौजूद है, लेकिन माहाजा कलामुल बशर, वो अरबों के शायरों ने तो उस वक्त ही एतराफ़ कर लिया था सूरा कौसर को सुनने के बाद, आज तक कोई इस जैसा कलाम ना बना सका है ना बना सकेगा। अल्लाह ने फरमाया कि अगर तुम ऐसा नहीं कर सकोगे ना तो फिर डरो उस आग से, जहन्नम की आग। अल्लाहुम्मा अज़िरना मिनन नार, जिसका ईंधन कौन बनेगा? इंसान और पत्थर, जो मुहैया ही काफिरों के लिए की गई है। अल्लाह कुरान में बता रहे वकूदुहा नासु वल हिजारा, जहन्नम की आग का ईंधन इंसान और पत्थर। पत्थरों से मुराद कौन से पत्थर होंगे? मुफस्सरीन बताते हैं वो पत्थर जिनसे बुत तराशे गए होंगे और जिनकी इबादत और बंदगी की गई होगी, उन सारे के सारे बुतों को जहन्नुम में डाल दिया जाएगा। इंसान जहन्नुम की आग का ईंधन बनेंगे। ईंधन से मुराद क्या है? ईंधन फ्यूल को कहते हैं। और फ्यूल या ईंधन जब आग में डलता है तो क्या होता है?
वो जितनी शिद्दत और हरारत से पहले जल रही होती है उससे ज़्यादा भड़क उठती है। आपने जलती पर तेल डालने का मुहावरा सुना है ना, जलती के ऊपर अगर हम पेट्रोल डालते हैं, तेल डालते हैं, तो एकदम से वो आग जो है वो भड़क उठती है। तो यही कहा जा रहा है कि इंसानों के, अल्लाह के नाफरमानों, सरकशों के ग्रोहों को या अफराद को जब जहन्नुम में डाला जाएगा तो वो उनके, उनकी कसरत की वजह से वो ठंडी नहीं होगी बल्कि उनके डलने की वजह से वो खुद फ्यूल बन के उसकी आग को ट्रिगर करके पहले से ज़्यादा भड़का दे। अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन्नार, अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन्नार, अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन्नार। जहन्नुम से निजात की दुआ 3 दफ़ा मांगें तो हदीस का वादा मौजूद है कि जो शख्स 3 दफ़ा जहन्नुम से निजात की दुआ करता है फिर जहन्नुम उसके लिए सिफारिश करती है। तो ये जो ईंधन का तसव्वुर कहा जा रहा है, ये कैसे इंसान का जिस्म ईंधन बनेगा? आपको बताऊँ, आज साइंस भी इस बात की तस्दीक और तहकीक करती है कि इंसान के जिस्म में इतने कंपोनेंट्स और इतने एलिमेंट्स ऐसे हैं जो जलने में मुआविन होते हैं। हमारे जिस्म में फास्फोरस है, सल्फर है, ये वो फास्फेट्स और सल्फेट्स हैं जो पटाखों में और फायरवर्क्स में इस्तेमाल होते हैं। फिर हमारे जिस्म में सबसे ज़्यादा चीज़ चर्बी, फैट्स, ये जलने में मुआविन बन जाते हैं और ये फ्यूल बन जाते हैं। और फिर सबसे ज़्यादा चर्बी कहाँ पर है? आपको पता है कि इंसान का जो दिमाग है ना, हमारा जो ब्रेन है, जो असल में शैतान की अमाजगाह बन जाती है, जो असल में अल्लाह की नाफरमानी और सरकशी की तरफ माइल करने वाला एक आला और उस बन जाता है ना, वो चर्बी से बना है। और जब आग में जलेगा तो वो सबसे ज़्यादा जलाया जाएगा। और ये मुशाहिदा मुझे बचपन में हुआ जब मैंने इंदिरा गांधी की अर्थी को जलती हुई तस्वीरें टीवी पर देखी। और उसमें मुझे याद है कि उसका बेटा वो किंडलिंग कर रहा था और वो उसका सर जो है ना उसमें से सबसे ज़्यादा पटाखे निकल रहे थे। और जब मैंने कुरान की आयत पढ़ी वकूदुहा नासु वल हिजारा, तो वो नज़ारा मेरी आंखों के सामने घूम गया। अल्लाह हमें ज़िद से बचा, अल्लाह हमें जहनों की ढिटाई से बचा, हमें तकब्बुर से बचा, हमें खुब दुनिया से बचा, और अल्लाह हमें बंदगी और अतात करने की तौफीक अता फरमा। जहाँ जहन्नुम की सज़ा का तस्करा वहीं जन्नत का तस्करा, क्योंकि दीन खौफ और उम्मीद के दरमियान चलता है। जो लोग इस किताब पर ईमान लाएंगे, उसके मुताबिक अपने अमल को दुरुस्त कर लेंगे, उन्हें खुशखबरी दे दो कि उनके लिए बाग हैं जिनके नीचे नहरें बहती होंगी। उन बागों के फल दुनिया के फलों से मिलते जुलते होंगे। वो ऊतू बिहा मुतशाब बिहन, क्यों दुनिया के फलों से मिलते जुलते क्यों होंगे? क्योंकि मेहरबान है ना, हमारी साइकी को समझता है। वो चीज़ जो हमारे लिए अननोन होती है, हमारे लिए स्ट्रेंज होती है, उसकी तरफ हाथ नहीं बढ़ता। जिसके साथ अपनाइयत होती है, जिसकी पहचान होती है, उसकी तरफ हमारे साथ बॉन्ड और ताल्लुक कायम करना आसान होता है। तो जो जन्नत के फल है ना, वो दुनिया की शक्ल ही के होंगे, लेकिन कैसे होंगे? हदीस बताती है यहाँ से बहुत ज़्यादा मीठे, बहुत ज़्यादा रसीले। अरे जहन्नुम, जन्नत की तो एक एक खजूर जो है ना, वो मटकों और घड़ों जितनी बड़ी होगी, और वो शहद जितनी मीठी होगी, और वो मक्खन जितनी नरम होगी। यहाँ से तकाबुला नहीं हो सकता, सिर्फ बाय द लुक ऑफ इट जो है वो दुनिया के फलों की तरह के होंगे। और वैसे कैसे होंगे? बिला रोक टोक होंगे, हर मौसम के, हर वक्त, हर एक के लिए होंगे। अल्लाह इनका ईमान और हिर्स अता फरमा। जब उन्हें फल खाने को दिया जाएगा तो वो कहेंगे ऐसे फल तो दुनिया में भी हमें दिए जाते थे। उनके लिए वहाँ पाकीज़ा बीवियाँ होंगी और वो वहाँ हमेशा रहेंगे। हाँ, अल्लाह इससे हरगिज़ नहीं शर्माता कि मच्छर या इससे भी हकीर चीज़ की मिसाल दे। जो लोग हक बात को कबूल करने वाले हैं वो इन्हीं मिसालों को देख कर जान लेते हैं कि यह हक है जो उनके रब की तरफ से आया है। जो मानने वाले नहीं हैं वो सुनकर कहते हैं कि ऐसी सीलों से अल्लाह को क्या सरोकार है। इस तरह अल्लाह एक ही बात से बहुतों को मुब्तिला गुमराही में करता है और बहुतों को राह रास्त देता है। अल्लाहुम्मा इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। और गुमराही में वो उन्हीं को मुब्तिला करता है जो फासिक है। अब चौथा ग्रुप, पहला ग्रुप मुत्तकीन का था, जो अंजाम क्या था? उलाइका हुमुल मुफ्लिहून। दूसरा ग्रोह काफरों का था, उनके लिए वलाहुम अजाबुन अजीम। तीसरा ग्रोह मुनाफिकों का था, वलाहुम अजाबुन अलीम। अब ये चौथा ग्रोह है फासिकों का। फासिकों की सिफत क्या है कि वो अल्लाह के अहद को मजबूत बांधने के बाद तोड़ देते हैं। अल्लाह का अहद
कौन सा अहद? इय्याका नाबुदू, इय्याका नस्ताईन, ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, ये सब अल्लाह से किए हुए कौलो करार है। तो अल्लाह से ये वादे करते हैं और फिर इनके बरखिलाफ बिहेवियर रिस्पॉन्स शो करते हैं। और फिर दूसरी सिफ्त क्या है? अल्लाह ने जिसे जोड़ने का हुक्म दिया है उसे काट दे। अल्लाह ने किसको जोड़ने का हुक्म दिया है? हमें पता चलता है हदीस के अल्फाज हैं कि जब अल्लाह सुबहाना ताला ने रहम मादर को तख्लीक किया था तो उसे मुखातिब होकर अल्लाह ने फरमाया था रहम रहमान से मुश्तक है, यानी अल्लाह से जुड़ी हुई है। और अल्लाह ने फरमाया था फमन वसला का वसलतुहु वमन कतौ का कतौतुहु, के रहम जो तुझे जोड़ेगा मैं उसे जोड़ूंगा, तुझे काटेगा मैं उसे काट दूंगा। और काटने वाले के लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया ला यदखुलुल जन्नत कौतिउर रहम, कता रहमी करने वाला, अपने रहम के रिश्तों को काटने वाला या किसी और के रहम के रिश्तों को काटने का मशवरा देने वाला या हुक्म देने वाला या कैंची की तरह चलती हुई जबान जो है वो चलाकर उनके रिश्तों को काट के उनको बर्बाद कर देने वाला, जो भी किसी शक्ल में कता रहमी का मुतहर्रिक बनता है वो जन्नत में दाखिल नहीं होगा। तो फासिक की दूसरी सिफत यह है कि वो माँ के पेट के रिश्तों, खून और किन रिलेशंस को जोड़ के नहीं रखते, उनको काट देते हैं, जमीन में फसाद और फितना बरपा करते हैं। मुनाफिक की भी सिफत है, फासिक की भी सिफत है। हकीकत यही लोग, इनका अंजाम क्या है? उलाइका हुमुल खासिरून, ये खसारा उठाने वाले हैं। तुम अल्लाह के साथ कुफर का रवैया इख्तियार कर कैसे सकते हो? तुम तो बेजान थे, उसने तुम्हें जिंदगी अता की, फिर वो तुम्हारी जान सल्ब करेगा, फिर वो तुम्हें दोबारा जिंदगी अता करेगा, फिर तुम उसकी तरफ पलट के जाओगे। अल्लाह समझा क्या रहा है? चारों ग्रुप्स बताने के बाद अल्लाह कह रहा है कि हाउ कैन यू डेयर टू इंडल्ज इन कुफर, हाउ डेयर कि तुम अल्लाह के अहकामात का इनकार करो। तुम्हारे पास इख्तियार क्या है? अपनी मर्जी से आते नहीं, अपनी मर्जी से जाते नहीं, किस घर में पैदा होगे, कब कहाँ क्यों कैसे पैदा होगे, कब कहाँ कितना कैसे जियोगे, कब कहाँ कैसे मरोगे, कुछ भी तो तुम्हारा इख्तियार नहीं है। इस जिंदगी की छोटी सी एक मियाद के अंदर जब तुम्हें इख्तियार अमल दिया गया है तो इस इख्तियार अमल को भी अल्लाह के आगे सरेंडर कर दो, दस्तबरदार हो जाओ, अल्लाह की बंदगी को अपना तरीका बना लो। वही है जिसने तुम्हारे लिए जमीन की सारी चीजें पैदा की हैं और फिर ऊपर की तरफ तवज्जो फरमाई और सात आसमान उस्तवार किए, वो हर चीज का इल्म रखने वाला है। इसके बाद सूरह बकरा के चौथे रकू में, सूरा बकरा के चौथे रकू में हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक का किस्सा। सूरा बकरा की आयत नंबर 30, वाइज قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة। हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक का किस्सा कुरान में 7 दफा आया है, 6 दफा मक्की सूरतों में और 1 मदनी सूरत सूरा अल बकरा में। अल्लाह फरमा रहा है कि जब अल्लाह ने अपने फरिश्तों से कहा था कि मैं ज़मीन में एक खलीफा बनाने वाला हूँ, इस खलीफा के तसव्वुर को समझना बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये इंसान और अशरफुल मखलूकात का मकसद तख्लीक था। मुझे और आपको क्यों बनाया गया, क्यों ज़मीन में भेजा गया, खलीफा के मकसद को समझना ज़रूरी है। बहुत दफ़ा कुछ लोग खलीफा का तासुर ये लेते हैं कि खलीफा जो है वो हाकिम होता है, खलीफा जो है वो हुक्मरान होता है, और खलीफा का ये मतलब जो है उसको इस आयत के हवाले से समझ के कहते हैं कि बस फिर खलीफा तो हाकिम और हुक्मरान है, तो वो जो दुनिया की नेमतें हमारे पास हैं फिर हम उनके हाकिम हैं, हम उनके मालिक हैं, हम उनके हुक्मरान हैं, हम उनको जब जहां जैसे जिस तरह चाहे इस्तेमाल करें। नहीं नहीं, ऐसा नहीं है। खलीफा खौल्फ से है, खौल अम्फा का मतलब है पीछे। खलीफा अरबी जबान के मानी में उस शख्स को कहते हैं जो असल हाकिम, असल मालिक, असल सरबराह के पीछे उसका मातहत, उसका सबॉर्डिनेट, उसका नायब, उसका जानशीन होता है। तो मातहत और सबॉर्डिनेट और जानशीन क्या अपनी मर्जी करता है, अपनी अथॉरिटी और अपनी राय के मुताबिक? नहीं, वो अपने असल मालिक, अपने हाकिम, अपने आका, अपने असल सरबराह की मर्जी के मुताबिक उसका जानशीन बन के काम करता है। तो मेरा और आपका मकसद तख्लीक क्या था? हमें इस रुए जमीन पर अपनी खुदादाद नेमतों और इस जमीन का मालिक और हाकिम नहीं, इस जमीन में अल्लाह का जानशीन, अल्लाह का नायब, अल्लाह का सबॉर्डिनेट
बनाकर भेजा गया है। यहाँ पर हमारे आने और भेजे जाने का मकसद क्या है कि हम अपनी जिंदगियों में, अपने घरों और अपने अहले खाना में, अपने माशरे, अपने कौम, अपनी अल्लाह की सरजमीन में अल्लाह के दीन की हाकमियत, अल्लाह के निज़ाम को गालिब करें। ये मेरा और आपकी नयाबत और खिलाफत और जानशीनी का मकसद था। अल्लाह ने जब ये ऐलान किया तो फरिश्तों ने क्या कहा? अतजलु फीहा मैं युफसिदु फीहा व यस्फिकु दिमाग। अल्लाह, क्या तू अब एक ऐसी मखलूक बनाएगा जो जमीन में जाके झगड़े फसाद करेगा और खून बहाएगा? फरिश्तों को इस बात का इल्म कैसे? हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बनाने से पहले जो बनी नौ आदम ने लड़ाइयां, झगड़े और खून रेजियां और कत्ल और फसाद करना था, फरिश्तों ने इसका तस्करा कैसे किया? क्या उनके पास गैब का इल्म था? नहीं, आलिमुल गैब तो सिर्फ अल्लाह, अल्लामुल गयूब तो सिर्फ अल्लाह। ये फरिश्तों ने जो कहा था ये अपने मुशाहिदे की बुनियाद पर कहा था। क्यों? क्योंकि इंसान से पहले अल्लाह सुबहाना ताला एक और साहिब इख्तियार मखलूक जिन्नात की शक्ल में तख्लीक कर चुका था। और इंसान से पहले कुरान में भी आता है वमा खलकतुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियाबुदून। पहले जिन बनाए गए थे और फिर इंसान बनाए गए थे, पहले वो नारी और फिर खाकी मखलूक बनाई गई थी, सबसे पहले नूरी फरिश्तों की मखलूक बनाई गई। तो चूंकि फरिश्ते इंसान से पहले ज़मीन के अंदर वो साहिब इख्तियार जिनों की मखलूक को देख रहे थे कि वो फितने फजात और खुरेजियाँ कर रहे हैं, तो फरिश्तों ने ऑटोमेटिकली ये रियलाइज़ किया कि अगर एक और साहिब इख्तियार मखलूक होगी तो वो भी यही काम करेगी। तो फरिश्तों का ये कहना उनके मुशाहिदे की बुनियाद पर था, ये उनके गैब के इल्म की बुनियाद पर नहीं था। और फिर फरिश्तों ने मजीद ये भी कहा वह नहनु नुसब्बिहु बिहम्दिका व नुक़द्दिसु लक। अल्लाह, तुझे खलीफा और जानशीन बनाने की क्या ज़रूरत है? हम हैं ना, हम तेरी तस्बीह भी कर रहे हैं, तेरी पाकी बुजुर्गी बड़ाई और शान भी बयान कर रहे हैं। दोहरा लीजिए, फरिश्तों की तस्बीह क्या है? सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहि रब्बिल अर्शिल अज़ीम। ये वो कलमा कि जो हदीस बताती है कि जो एक दफ़ा पढ़ता है या जो दिन में 100 दफ़ा पढ़ता है उसके गुनाह अगर समुंदर की झाग के बराबर भी हों तो वो सारे के सारे मिटा दिए जाते हैं। और ये वो कलमा है, जो दो कलमात जो अल्लाह को बहुत महबूब है, जबान पे खलके हैं, मीजान अदल में भारी हैं। ये तो वो कलमात है जो फरिश्तों की तस्बीह है। तो फरिश्तों ने कहा हम तस्बीह कर तो रहे हैं, हम आपकी हमदो सना और पाकी और बुजुर्गी बयान तो कर रहे हैं, तो व्हाई मस्ट यू क्रिएट अ ह्यूमन बीइंग, व्हाई मस्ट यू क्रिएट अनदर बीइंग। अल्लाह ने फरमाया मैं वो जानता हूं जो तुम नहीं जानते। सो याद रखिएगा, इंसानों को सिर्फ तस्बीहात के लिए, हमदो सना के लिए नहीं बनाया गया था। अल्लाह जानता था कि ये जो मैं हजरत इंसान बना रहा हूँ, अशरफुल मखलूकात बनी नौ आदम बना रहा हूँ, इसका मकसद सिर्फ ये नहीं है कि वो सुबह से शाम तक तस्बीह झपेंगे और हमदो सना करेंगे, बल्कि उनका मकसद तो ये होगा कि ज़मीन में मेरे जानशीन हो के मेरा निज़ाम कायम करेंगे, मेरी हाकमियत को कायम करेंगे। हाँ, और साथ साथ एट द सेम टाइम अपनी ज़बानों को जिक्र और तस्बीहात से तर रखेंगे। अल्लाह ने कहा मैं वो जानता हूँ जो तुम नहीं जानते। इसके बाद अल्लाह ने आदम को चीजों के नाम सिखाए, फिजिकल साइंसेस और चीजों की नॉलेज जो है वो दी गई, और फिर उन्हें फरिश्तों के सामने पेश किया गया। तख्लीके आदम के इस किस्से में जो सबसे पहली बात अब यहां पता चल रही है कि अल्लाह सुबहाना ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम की खाकी मखलूक को बनाने के बाद सबसे पहला काम क्या किया गया। अल्लाह सुबहाना ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को कोई उमदा सी पोशाक या लिबास पहना के ये नहीं कहा कि जाओ अब इसी का ख्याल रखो और अच्छा पहनते ओढ़ते रहो। अल्लाह सुबहाना ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के सामने कोई बहुत ही बड़ा सा दस्तरखान लगा के ये नहीं कहा कि बस अब खाने को ही ज़िंदगी बना लो। अल्लाह सुबहाना ताला ने कोई खूबसूरत सी इमारत बना के, घर बना के उसमें आबाद करके ये ही नहीं कहा कि बस अब इस घर के आमा आराम और चैन में बसते बसाते इसको सजाते भरते और दिखाते रहो। सबसे पहला काम जो तख्लीके आदम अलैहिस्सलाम के बाद किया गया था, अल्लमा, एहतमाम से, लजूम से, परफेक्शन और प्रिसीजन से इल्म दिया गया। ये मेरी और आपकी जिंदगी का पहला मकसद है। पहले नबी, पहले इंसान को सबसे पहला काम इल्म, आखिरी नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहली वही इकरा, दूसरी वही नून वल कलम। ये इस्लाम में इल्म की अहमियत है, तालीम की अहमियत है, जानने की अहमियत है। याद रखिएगा, ये इल्म है जो मेरी और आपकी जिंदगी की अव्वलीन, मेरे लिए, आपके लिए, हमारी औलादों के लिए जो जिंदगी की
प्राइमरी प्रायोरिटी, जो जिंदगी की अव्वलीन तरजीह, जो जिंदगी की सबसे पहली प्रायोरिटी है, वो इल्म का हसूल है, जो महद से लेके लहद तक होना जरूरी है। फिर अल्लाह सुबहाना ताला ने फरिश्तों के सामने पेश किया और फरमाया कि अगर तुम्हारा ख्याल सही है ना कि किसी खलीफा के तकरूर से इंतज़ाम बिगड़ जाएगा तो ज़रा इन चीज़ों के नाम तो बताओ। उन्होंने अर्ज़ किया, नुक्स पाक तो आपकी ज़ात है, हमें तो बस इतना इल्म है जितना आपने हमें दे दिया, हकीकत में सब जानने और समझने वाले आपके सिवा कुछ नहीं। फिर अल्लाह ने आदम से कहा, तुम इन्हें इन चीज़ों के नाम तो बताओ। गोया हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का अब पहला मुकाबला है, पहला इम्तिहान है हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का। अल्लाह ने कहा तुम इन चीज़ों के नाम तो बताओ। जब उसने उनको सब के नाम बता दिए तो अल्लाह ने फरमाया, मैंने तुमसे कहा नहीं था कि आसमानों और ज़मीनों की वो सारी हकीकत जानता हूँ जो तुमसे मख्फी हैं, जो कुछ तुम जाहिर करते हो वो भी मुझे मालूम है, जो कुछ तुम पाते हो मैं उसको भी जानता हूँ। क्या बात पता चल रही है, आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक के बाद जो उनका पहला इम्तिहान, पहली आजमाइश और पहला मुकाबला था, उस मुकाबले में वो कामयाब क्यों हुए, फरिश्तों से ज्यादा बेहतर क्यों बन गए? इल्म के हसूल, इल्म की बरतरी की वजह से। ये इल्मी बरतरी है जो इंसान को अशरफुल मखलूकात बनाती है, और ये इल्म का हसूल है जो उसको, वो जो फरमाया गया ना, फरिश्तों से बेहतर है इंसान बनना, मगर इसमें लगती है मेहनत से ज़्यादा। कौन सी मेहनत है? हसूले इल्म की मेहनत, और उस इल्म पर रब पसंद तरीके से अमल की मेहनत। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफियन रिस्कन तोयिबन व अमलन मुतकब्बला। ये वो आजमाइश, याद रखिएगा, जिंदगी की आजमाइशें और इम्तिहान मुझे, आपको, हमारी औलादों को आते रहेंगे। अगर दुनिया के इम्तिहानों और आजमाइशों में पूरे उतरना चाहते हैं तो कुरान और हदीस के इल्म का हसूल ज़रूरी है, इल्मी बरतरी ज़रूरी है दुनिया के इम्तिहानों की कामयाबी के लिए। फिर जब हमने फरिश्तों को हुक्म दिया कि आदम अलैहिस्सलाम के आगे झुक जाओ, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जब अपने इम्तिहान और अपने पहले मुकाबले में कामयाब हो गए और फरिश्तों से उनकी फजीलत जाहिर हो गई, तो फिर अल्लाह सुबहाना ताला ने फरिश्तों को ये हुक्म दिया कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के सामने सजदा करें। ये सजदा तहरीमी था, ये इबादत का सजदा नहीं था। इस सजदे का हुक्म क्यों, किस हिकमत और गरज से दिया गया? असल में हम सब जानते हैं कि अल्लाह सुबहाना ताला के फरिश्ते जो हैं वो कायनात के मुख्तलिफ कामों के अल्लाह के अहकामात को कंडक्ट और कैरी ऑन करते हैं। मसलन हवाओं का फरिश्ता है, बारिश का फरिश्ता है, दरियाओं का फरिश्ता है, खेतियों के फरिश्ते हैं जो अल्लाह के इन डिफरेंट डिपार्टमेंट्स में अल्लाह के ऑर्डर्स को कंडक्ट और कैरी ऑन करते हैं। अल्लाह ने सारे फरिश्तों को हुक्म दिया कि सजदा करें। अब जब फरिश्ते सजदा करेंगे तो कायनात के हर महकमे और कायनात के हर डिपार्टमेंट और शोबे का जब हेड सजदा कर लेगा तो गोया फिर पूरी कायनात सजदा कर लेगी। असल में जब फरिश्तों को सजदा करवाया गया था, मस्जूदे मलाइका बनाकर इंसान को अशरफुल मखलूकात, द सुपीरियर बींग बनाया गया, मस्जूदे मलाइका बनाकर इसलिए फरिश्तों से सजदा करवाया गया। सब फरिश्ते, उनके तो सिफ्त में शर और अल्लाह का इनकार है ही नहीं है। यफअलूना मा युअमरून, जो अल्लाह हुक्म देता है वो करते हैं, तो सब फरिश्तों ने हुक्म का इताअत की और सब फरिश्ते झुक गए। लेकिन क्या हुआ? फसजदू, सब ने सजदा किया इल्ला इबलीस, सवाए इबलीस के। इबलीस का मतलब बालामसीन से है, इसका मतलब है मायूस होना। इबलीस फ़ईल के वजन पर वो है जो अल्लाह की रहमत से ना मायूस ही हो गया था। गुनाह करने के बाद उसको तौबा की जो है तौफीक नहीं हुई थी, क्योंकि अल्लाह के बख्शिश से वो मायूस और महरूम रह गया था। इबलीस कौन था? अल्लाह कुरान में बताता है, फ़काना मिनल जिन्नी फ़फ़सका अन अमरी रब्बी, वो जिनों में से था लेकिन उसने अल्लाह के अहकामात की नाफरमानी की। ये जिन था, बहुत इबादत गुजार था और अपनी इबादत की वजह से ये फरिश्तों का हमनशीन और जलीस हो गया था। अब इसको जब फरिश्तों को हुक्म दिया तो इबलीस को भी हुक्म दे दिया गया कि तुम भी सजदा करो। इबलीस ने क्या किया? अबा, अबा का मतलब है रिफ्यूज्ड, उसने इनकार कर दिया। और क्या किया? वस्तकबरा, उसने तकब्बुर किया, बड़े बनने की कोशिश की, दो काम किए और इसके बाद इसको क्या लेबल लग गया? वकाना मिनल काफिरीन, वो तो काफिरों में से हो गया। इस आयत में बहुत अहम पैगाम है। अल्लाह सुबहाना ताला ने इबलीस को सजदे का हुक्म दिया, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के सामने इज्जत और एहतराम और रिस्पेक्ट के लिए बाव डाउन करने का, सजदा तहरीमी का हुक्म दिया, लेकिन इसने इनकार कर दिया।
पहली बात जो समझ आ रही है कि अल्लाह के हुक्म का इनकार उसको क्या बना गया, वकाना मिनल काफिरीन। तस्दीक हो गई उस डेफिनेशन ऑफ कुफर की जो मैंने अभी आपको बताई थी। अभी मैंने आपको बताया कि काफिर सिर्फ वो नहीं होता जो सूरज चांद सितारों बुतों देवताओं और देवियों को पूजता है, देयर इज मोर इन कुफर। काफिर वो होता है जो अल्लाह को नहीं मानता या अल्लाह की नहीं मानता। यहां पर शैतान को, इबलीस को काना मिनल काफिरीन क्यों कहा गया? क्योंकि उसने अल्लाह के एक सजदे के हुक्म का इनकार कर दिया था। यकीन हो गया कुफर किसको कहते हैं? अल्लाह के अहकामात के रिफ्यूजल का, अल्लाह के अहकामात की ओबीडियंस का इनकार जो है वो कुफर है। दूसरी बात, इसने किसका इनकार किया था? सजदे का इनकार। तो गोया सजदे का इनकार करने, सजदे का इनकार करने पर वो काना मिनल काफिरीन हो गया। तस्दीक हो गई मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस की, आपने फरमाया इस्लाम और कुफर में हद फासिल नमाज है। मुसलमान और काफिर में सिर्फ तर्क नमाज का फर्क है, मुसलमान और काफिर में सिर्फ तर्क नमाज का फर्क है। तस्दीक हो रही है, इसने सजदे का इनकार किया था। सजदे के एक सजदे के इनकार पर अल्लाह ने उसके ऊपर लेबल लगा दिया, वो काफिरों में से हो गया, बेनमाजी काफिर है। और फिर आप देख लीजिए कि ये सजदा किसको सजदा है। इससे तीसरी बात जो समझ आ रही है नायात से, नमाज की अहमियत पता चल रही है, नमाज की इंपॉर्टेंस पता चल रही है। वो जो मेरे माशे में आज सो कॉल्ड टेढ़े दिमागों वाले सो कॉल्ड कुछ इंटेलेक्चुअल्स लोग जो हैं वो ये कह रहे होते हैं अल्लाह को कोई नहीं जरूरत हमारी नमाजों की, अल्लाह अल्लाह हम देखता है कि हम सारे काम अच्छे करते हैं, हम झूठ नहीं बोलते, हम शराब नहीं पीते, हम जुआ नहीं खेलते, हम जिना नहीं करते, हम चोरी नहीं करते, हम रिश्वत नहीं देते, अल्लाह को इस उठक बैठक की कोई जरूरत नहीं है। नहीं है जरूरत? ये कौन सा सजदा है? कि अल्लाह को तो सजदा था ही नहीं। ये तो अल्लाह के हुक्म पर हजरत आदम अलैहिस्सलाम को एक सजदा तहरीमी था, और उस एक हुक्म खुदाबंदी के सजदा तहरीमी के इनकार पर वो काना मिनल काफिरीन हो गया था, जन्नत से निकाल दिया गया था, मज़ूमम मधूरा हो गया था, शैतान रजीम बन गया था। नमाज की अहमियत पता चल रही है? झुक जाइए, झुका दीजिए, झुकने का पैगाम दे दीजिए। नमाज कयामत के दिन का पहला सवाल है। और फिर ये भी याद रखिए, आगे जाके पढ़ेंगे, जब शैतान ने इनकार किया था सजदे से तो अल्लाह ने सवाल भी किया था। कयामत के दिन का पहला सवाल नमाज के बारे में है। और फिर ये भी पता चल रहा है, इसने सजदे का इनकार किया था तो इसको जन्नत से निकाल दिया गया था। फखरुज मिनहा, निकल जा। तस्दीक हो गई हदीस की, आपने फरमाया कि नमाज जन्नत की कुंजी है। कुरान ने फरमाया जहन्नमियों में पूछा जाएगा व्हाट गॉट यू इनटू जहन्नम, मासाला का कुम्फी सकर, तुम क्या करते थे, तुम्हें तुम्हारे कौन से अमल जहन्नुम में ले गए? तो पहली चीज क्या कहेंगे? लम नकु मिनल मुसल्लीन, हम नमाजी नहीं थे। तस्दीक हो गई इन बातों की? वो जिसने एक सजदे का इनकार किया था उसे काफिर कह के जन्नत से निकाल दिया गया था, और अल्लाह ने कह दिया था ला अमला अन्ना जहन्नम मिनकुम अजमईन। ये सजदों की अहमियत है, ये नमाज की अहमियत है, ये नमाज जन्नत की कुंजी है। अब फिर उसने क्या किया था? वस्तकबरा, उसे तकबर किया था। और वस्तकबरा का मतलब है उसने बड़ा बनने की कोशिश की थी। कोई कोशिश ही कर सकता है, बन तो नहीं सकता, क्योंकि किबरियाई तो अल्लाह की रिदा है, और अल्लाह की रिदा जो छीनने की कोशिश करता है अल्लाह उसे इंतकाम लेता है। और ये रवैया अभी आपको जाहिर कर देगा कि आपने फरमाया जिसके दिल में राई भर भी तकबर होगा वो जन्नत में दाखिल नहीं होगा। इसने तकबर किया था, और इसका तकबर क्या था? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तकब्बुर की डेफिनेशन में बताया था ना, सहाबी ने कहा था कि हमारा दिल करता है हमारे हाथ का कोड़ा हमारी सवारी अच्छी हो, तो क्या ये तकब्बुर है? आपने फरमाया नहीं, अल्लाह साहिब जमाल है और जमाल को पसंद करता है, बल्कि तकब्बुर तो ये है बतरल हक व गमतन नास, अल्लाह के हक अहकामात का इनकार करना, रिफ्यूजिंग टू एक्सेप्ट, रिफ्यूजिंग ओबीडियंस, और गमतन नास अल्लाह की मखलूक को अपने से हकीर इन्फीरियर वन डाउन समझना। ये दोनों किए थे शैतान ने, ये दोनों किए थे। इसने अल्लाह के हक अहकाम सजदे के हुक्म का इनकार किया था, और जब अल्लाह ने पूछा था कि तूने सजदा क्यों नहीं किया, मा माना आका, तूने सजदा क्यों नहीं किया, तो उसने कहा था ना खैरुम मिन, मैं शैतान मैं से बेहतर हूं, खलकता नहीं मिन नारिन व खलकता हूं मिन तीन, तुझे मैंने आग से बनाया, तूने इसको मट्टी से बनाया, मैं बेहतर हूं, वन अप हूं, आदम मुझसे वन डाउन है। तो ये तकब्बुर था। इस तकब्बुर के बाद एक इवेंट, एक ओकेजन में हजरत आदम अलैहिस्सलाम के मुकाबले में एक तकब्बुर के बाद क्या जन्नत में रहा था? फखरुज मिनहा कहा था ना अल्लाह ने, जहन्नुम वो जो अल्लाह कुरान में कहते हैं अलैसा जहन्नम मस्वलिल मुतकब्बिरीन, क्या जहन्नुम मुतकब्बिरों के लिए काफी ठिकाना नहीं है?
इसके तकब्बुर की वजह से इसको जन्नत से निकाला गया और इसको जहन्नुम में डालने की वईद दी गई। रब्बी जालनी मकीमस सलाती व मिन सुरियती, अल्लाह हमें तकब्बुर से बचाए, नमाजों को हमारी आजी की तरबियत का जरिया बना। फिर हमने आदम से कहा कि तुम और तुम्हारी बीवी दोनों जन्नत में रहो, यहां बा फरागत जो चाहे खाओ, मगर क्या करना, फला तकरबा हाज़िह शजरा तफतकूना मिनज़्ज़ालिमीन, ये जो दरख्त है ना इसके करीब ना जाना। ये दरख्त क्या था, कुछ कहते हैं गंदम का पौधा था, कुछ कहते हैं कि वो सेब था, और वो क्रिश्चियंस का कॉन्सेप्ट है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने वो सेब का पौधा था उसे खाया और उनके हलक में फंस गया, और वो हलक में बसा औकात कुछ लोगों की वो जो प्रोमिनेंस होती है उसे वो कहते हैं वो एडम्स एप्पल है जो गले में फंस गया था। ऐसी कोई बात नहीं, ना कुरान में है ना हदीस में। तो लिहाजा ये दरख्त कौन सा था, ये किसका था, ये कैसा था, उसकी कुरेद और टो में जाने की जरूरत नहीं है। असल में ये दरख्त जो है फला तकून, अल्लाह ने जो ये दरख्त कहा था वला तकरबा हाज़िह शजरा था, ये दरख्त जो है ये अल्लाह के डोंट्स को सिंबलाइज और सिग्निफाई करता है। ये अल्लाह का डोंट था, वो सजदे का हुक्म अल्लाह का डू था, और डू को ना मानने वालों का अंजाम, और यहां के डोंट के ना मान करने वालों का अंजाम, ये अल्लाह के डोंट को सिंबलाइज करता है। आखिरकार शैतान ने इन दोनों को दरख्त की तरदीब देकर फअज़ल्लाहुम अश्शैतान बहका दिया था, उन्होंने दानिस्ता गुनानी किया था, हुमा दोनों को बहकाया था। कुछ लोग कहते हैं कि हजरत हव्वा को इसने बहकाया था और औरत जो है वो शैतान के फंदे में जल्दी आती और फिर बीवी ने शोहर को बहकाया था, ऐसा मामला नहीं था। कुरान कह रहा है फअज़ल्लाहुमा, शैतान ने दोनों को बहकाया था। और उदाद में पता है कि इसने दोस्ती की तरह डाली थी और एक दिन रोता रोता आया था और उसने कहा था कि मुझसे तो आदम अलैहिस्सलाम, मेरे से तो तुम्हारी हालत ही नहीं देखी जाती, और मैं तो देखता हूँ कि तुम्हें मौत भी आ जाएगी और तुम जन्नत से भी निकल जाओगे। और फिर जब अपनी खैर खाई का मोतरिफ बना लिया, कायल कर लिया अपनी दोस्ती पे, तो फिर इसने आहिस्ता से ये अपना वसवसा डाला था, धीरे धीरे लाता ना अपनी ढप पर, तो इसने अपना वसवसा डाला था और इसने कहा था कि देखो मैं तुम्हें आदम बताता हूँ, वो दरख्त तुम खा लोगे तो तुम्हें हमेशगी की जिंदगी मिल जाएगी और तुम हमेशा ही जन्नत में रहोगे। तो बस उस धोखे में आकर शैतान के धोखे में आकर हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने वो दरख्त का फल खा लिया था, फिर उनके उनके सतर खुल गए थे। आहिस्ता आहिस्ता उन दोनों को तरगीब देकर हमारे हुक्म की पैरवी से हटा दिया और उन्हें इस हालत में निकलवा कर छोड़ा जिसमें वो थे। हमने हुक्म दिया अब तुम सब यहां से उतर जाओ। पहला धोखा शैतान के खरबे और वसवसे के पहले धोखे में हजरत आदम अलैहिस्सलाम और उनकी जौजा मोहतरमा क्यों आए थे? इल्म की कमी, उनको उस दरख्त की हकीकत का इल्म नहीं था। शैतान वसवसे डालेगा, शैतान उकसाहटें डालेगा, फितना करेगा, लेकिन चाहते हैं कि मैं, आप, हमारी औलादें, नस्लें शैतान के वसवसों और उसके चुंगल से बच जाएं, तो फिर क्या जरूरी है, लाइल्मी से बचना जरूरी है, जहालत से बचना जरूरी है। उसके दाम में वही फंसता है जिसके पास कुरान और हदीस का इल्म नहीं होता। यहां इल्मी कमी थी जिसकी वजह से शैतान की उकसाहटों से कमी के मुर्तकिब हो गए। أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين। हमने हुक्म दिया तुम सब यहां से उतर जाओ, तुम एक दूसरे के दुश्मन और तुम्हें खास वक्त मुकर्रर तक जमीन में ठहरना है और वहीं गुजर बसर करना है। इस वक्त आदम ने, अल्लाह नाराज हो गया था, रूठे हुए रब को आदम अलैहिस्सलाम ने कैसे मनाया, अल्लाह से कलिमात सीखे। रब को राजी करने का तरीका भी कैसे होगा, हसूले इल्म से, तौबा का तरीका सीखने से। आदम अलैहिस्सलाम ने अपने रब से चंद कलिमात सीख कर तौबा की जिसको उसके रब ने कबूल कर लिया। वो बड़ा ही माफ़ करने वाला और रहम फरमाने वाला था। हमने कहा तुम सब यहाँ से उतर जाओ और फिर क्या, और लॉन्च किया अल्लाह ने। अब जो ये जो उतरने का हुक्म दिया गया था अल्लाह सुबहाना ताला से, जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने तौबा कर ली थी, और वो कौन सी दुआ थी, रब्बना ज़ुलमना अनफुसना व इल्लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल ख़ासिरीन, कि अल्लाह हमने ही अपनी जानों पर बहुत जुल्म किया, तूने हमें मना किया था दरख्त का फल ना खाना, तो हम शैतान के दाम में फंस के वो दरख्त का फल खा लिया, तो हमने ही अपनी जानों पर जुल्म किया, और अगर अब तू हमें बख्शेगा नहीं तो हम तो बहुत नुकसान पाने वालों में से हो जाएंगे। ये एतराफ़े खता, इस्तग़फ़ार, तौबा और इस्लाह का वादा था। तो अल्लाह ने तौबा तो कबूल कर ली, अब फिर
जन्नत से निकलने का मामला क्या था? ये कोई अल्लाह की खफगी नहीं है, ये कोई अल्लाह की नाराज़गी नहीं है, और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को कोई सज़ा के तौर पर नहीं उतारा गया था। अल्लाह ने तौबा की दुआ के बाद तौबा को कबूल कर लिया था। दुनिया में उतारना सज़ा या अल्लाह की नाराज़गी नहीं थी। असल बात यह है कि इनको तो बनाया ही इन्नी जाइल उन फिल अर्ज़ी खलीफा, बनाया ही ज़मीन के लिए गया था। वो तो कुछ देर के लिए इम्तिहान और आजमाइश के लिए जन्नत में रखा गया था, ये साबित करने के लिए बनी नौ आदम को कि देख लो, जो लोग अल्लाह के डोंट को नहीं मानेंगे वो भी निकल जाएंगे, और जो अल्लाह के डू को नहीं करेंगे वो भी निकल जाएंगे। ये एक एक थोड़ी सी टेम्प्ररी सा सेटअप था जिसमें हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को रखा गया था, ताकि क़यामत तक बनी नौ आदम को अल्लाह के डूज़ और डोंट्स, अवामिर और नहीं, अल्लाह के हलाल और हराम की अहमियत जो है वो समझा दी जाए, और जन्नत के हसूल और जहन्नम से निजात के तरीके बता दिए जाए। अल्लाह नाराज़ नहीं था, भेजा ज़मीन में गया था क्योंकि बनाए ज़मीन में गए थे, और अल्लाह राज़ी था। कैसे पता चलता है? अल्लाह ने नबूवत से नवाज़ दिया था, अल्लाह ने वही से नवाज़ दिया था। अल्लाह ने कहा ज़मीन में उतर जाओ। अब जमीन में उतर के क्या करना? जो कोई मेरी तरफ से हदायत तुम्हारे पास पहुंचेगी, लोग मेरी उस हदायत की पैरवी करेंगे, उनके लिए किसी खौफ और रंज का मौका नहीं है। गोया अल्लाह ने फायदा इंस्ट्रक्शंस दे दी। अब जब दुनिया में जाके आबाद होगे, बसोगे, तो भी क्या करना? कुरान और हदीस की तालीमात को सीखना, सिखाना और उन पर अमल पैरा रहना, तुम्हें दुनिया और आखिरत के खौफ और गम से बच जाओगे। लेकिन जो इसको कबूल करने से, वल्लज़ीना कफरू, काफिर कौन है? कज़्ज़बू भी आयातिना, काफिर वो हैं जो अल्लाह की आयात का तकज़ीब करते हैं, रिफ्यूज़ करते हैं, यही लोग जहन्नम वाले हैं और वो उसमें हमेशा रहेंगे। अल्लाह सुबहाना ताला ने ये जो वाक़या चौथे रकू में हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक और इब्लीस का जो किस्सा बताया गया है, इसमें दो तीन बातें बहुत अहम पता चलती हैं। सबसे पहले तो हसूल इल्म की अहमियत पता चल रही है इस वाक़े से। अगर आप हसूल इल्म की अहमियत के हवाले से दोहरा लीजिए, तो तख्लीके आदम अलैहिस्सलाम के बाद सबसे पहला काम इल्म का हसूल, ये हमारी ज़िंदगी की प्राइमरी और सबसे अहम तरजीह होनी ज़रूरी है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ज़िंदगी के पहले मरहले में कामयाब हुए थे, हम अपने ज़िंदगी के इम्तिहानों में कामयाब रहेंगे हसूल इल्म और इल्मी बर्तरी की बुनियाद पर। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम पहली दफ़ा शैतान की उकसाहट में आए थे, इल्म की कमी की वजह से। हम जहालत में रहे तो शैतान का तरनवाला, अगर साहिब इल्म हुए तो इंशाल्लाह उसकी उकसाहटों से बचे रहेंगे। और फिर अल्लाह सुबहाना ताला ने ये भी बता दिया कि रब को राजी करने के लिए भी कुरान और हदीस का इल्म जरूरी है। हसूल इल्म का अहम होना उसका जिंदगी में अव्वलीन और सबसे ज्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंस का हामिल होना इस वाक्य से समझ आ रहा है। दूसरी बात जो वाज़े तौर पर इस वाक्य से समझ आ रही है वो खता और खता का रवैया, वजह और खता के बाद का अंदाज। क्योंकि हदीस बताती है ना, कुल्लू बनी आदम खताए, कि सारे के सारे बनी आदम जो हैं वो खताकार हैं। बट खैरुल खातीना, बेहतरीन खताकार वो हैं जो तवाबीन हैं, जो तौबा करते हैं। खताएं तो सबसे होंगी। यहाँ पर देखें तो शैतान से भी खता हुई और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से भी बशी तकाज़ों पर भूल चूक से कमी कोताही लाहक हुई। तो दोनों की खताओं और कमियों में ज़मीन आसमान का फ़र्क था, उनके वजह, उनके रवैये और फिर उनके अंजाम। शैतान ने खता दीदा दानिस्ता जानते बूझते की थी, नोइंगली जानते बूझते दीदा दानिस्ता की थी, लेकिन हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से खता कैसे हुई थी? फ़अज़ल्लाहुम अश्शैतान, भूल चूक से हो गई थी, गैर इरादी तौर पर हो गई थी, उनको पता ही नहीं चला था और शैतान की उकसाहटों में आ गए थे। दूसरी बात, शैतान से जब खता हो गई थी तो वो पूरी जिद के साथ, डिटाई के साथ, अनानियत के साथ, तकब्बुर और घुमंड के साथ उस पर जम गया था, और बल्कि उल्टा नऊज़ु बिल्लाह सुम्मा नऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक, वो तो अल्लाह को इल्ज़ाम धर रहा था, बिमा अग़वैतनी, अल्लाह तूने मुझे गुमराह कर दिया, ना तू आदम अलैहिस्सलाम को बनाता, ना तू मुझे सजदे का हुक्म देता, ना मैं सजदे का इनकार करता और ना मैं जहन्नुम में डाले जाने वालों में शामिल होता। तो कमी और कोताही और गलती करने के बाद जम और डट और तकब्बुर करके उस पर डटे रहना, ये शैतान का अंदाज है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम
तमाम अंबिया का तरीका, जब उनसे बशरी तकाजों पर भूल चूक से कमी कोताही हो गई थी तो फौरन मुहासबा करने पर जब एतराफ एहसास हुआ तो नदामत थी, पशेमानी थी, एतराफ खता था और फिर अल्लाह से तौबा और इस्तग़फ़ार और इस्लाह का वादा था। ये अंबिया नाशान है। जब वजह फर्क थी, जब करने के बाद रवैया और अंदाज फर्क था, तो अंजाम में भी जमीन आसमान का फर्क था। इबलीस काना मिनल काफिरीन हो गया था, फखरुज मिन्हा जन्नत से निकाल दिया गया था, मजूम मधूरा धुतकारा हुआ लानत जदा बना दिया गया था, शैतान रजीम मरदूद शैतान बना दिया गया था और उसको वईद दे दी गई थी कि तुझ समेत जो जो तेरी पैरवी करेगा लाम लान जहन्नम मिनकुम अजमैन सबको जहन्नुम में भर दूंगा, ये शैतान का मामला था। और उधर रहमान ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जिन्होंने तौबा कर ली थी, रब्बना ज़ुलमना अनफुसना का एतराफ कर लिया था, तग़फिर लना की दुआ कर ली थी, खसारे का एहसास कर लिया था, तो अल्लाह ने उनकी तौबा कबूल कर ली थी, अल्लाह ने उनको माफ़ी दे दी थी, अल्लाह उनसे राज़ी हो गया था, अल्लाह ने उनको नबूवत और वही से सरफराज कर दिया था। गोया खताएँ तो होंगी, हम खता के पुतले हैं, हम मिट्टी के पुतले हैं, खता के पुतले हैं, खताएं तो होंगी, लेकिन जब खता होगी तो शैतान के अंदाज में नहीं करनी, हत्तुल इम्कान कोशिश करनी है कि दीदा दानिस्ता नोइंगली जान बूझ के खता नहीं करनी, भूल चूक से हो जाए तो और बात है। अल्लाह ने दुआ भी सिखा दी, वो दो नूर जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिए गए, रब्बना ला तुआखिज़ना इन नसीना औ अख़्तौना। और अल्लाह सुबहाना ताला ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शबे मेराज पे वादा भी किया था कि अगर उम्मते मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अफराद भूल चूक कर गुनाह करेंगे तो उनसे मुआख़्ज़ा नहीं होगा। खताएँ होंगी तो शैतान के तरीके से नहीं करनी, अल्लाह के नेकोकारों के तरीके से बशरी तकाज़ों पर भूल चूक हो सकती है, लेकिन फिर भी अगर हो गई तो शैतान की तरह गुनाह करने के बाद, नाफरमानी और सरकशी करने के बाद जिद और ढिटाई से जमे नहीं रहना, अपने गुनाह के अमल को जस्टिफाई नहीं करना, कवर अप नहीं करना, एतराफ़े खता करना है, नादिम होकर इस्तग़फ़ार को मामूल बनाना है। अल्लाहुम्मा जअलनी मिनत तव्वाबीना व जअलनी मिनल मुतअख़्खिरीन। अल्लाह हमें कसरत से इस्तग़फ़ार और तौबा करने वाला बना, और अल्लाह जब तौबा करके तेरी तरफ पलटें तो अल्लाह हमें अपना बंदा बना लेना, अल्लाह हमें अपने रंग में रंग लेना। यार खमुर राखिमीन, अल्लाह सुबहाना ताला सूरा बकरा की पहली नशिस्त अल्लाह हम सब का आना कबूल फरमा ले, अल्लाह इस महफिल में बरकतें और बढ़ोतियाँ अता फरमा दे, इस तालीम को ज़्यादा से ज़्यादा अफराद तक पहुँचा दे, अल्लाह अपनी इन तालीमात को हमारे ज़रिए से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाने का ज़रिया बना दे। अल्लाह जिस जिस तक तेरा ये कलाम पहुँचे हम सबको ईमान अता फरमा, अल्लाह हमें निफाक और फिस्क से बचा, अल्लाह अगर कोई इनकार हक़ हमारी ज़िंदगी में किसी शक्ल में भी है तो अल्लाह उसको मोहलत अमल में खुरच के अपनी शख्सियत और अपनी ज़िंदगी में से कुफर का रंग मिटाने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह सुबहाना ताला जो पढ़ते हैं इस पर ईमान अता फरमा, शक से बचा, शरा सदर होकर इनको मानने के बाद इनकी मानने वाला बना। अल्लाह अमल आसान कर दे, रास्ते की रुकावटें दूर कर दे, इस रास्ते पर साबित कदमी और पुख्तगी अता फरमा दे, बेहतरीन साथी मुआविन मददगार अता फरमा दे। अल्लाह सराते मुस्तकीम पर चलते चलते हम सबको अपने अगले पिछलों के साथ जन्नत के महलात में जमा फरमा देना। यार खमुर राहिमीन रहम फरमा, अल्लाह गुमराहों को हदायत अता फरमा, बेनमाजियों को नमाज की तौफीक अता फरमा, अल्लाह तकब्बुर करने वालों को आजी का अंदाज सिखा, बेसब्रों को सबर अता फरमा, नशुकरों को शुक्र गुजार बना, अल्लाह जिक्र से गफलत करने वालों की जबान और दिल में अपना जिक्र अंता जारी फरमा। यार खमुर राहिमीन हम सब के घरों में जो जो दुख, जो परेशानियाँ, जो बीमारियां, जो मसाइल, जो झगड़े, जो तंगियां हैं, अल्लाह तू इस रमजान के महीने में, रहमतों बरकतों के महीने में सबको अपनी नेमतों से माला माल कर दे। अल्लाह सबके घरों को सुकून का, अमन का, मोहब्बत
محبت کا گہوارہ بنا دے اللہ, لڑائیاں جھگڑے دور کر دے, مالی تنگیاں دور کر دے اللہ, سب کو رزق حلال آسانی سہولت عزت آبرو سے عطا فرما دے اللہ, ہمارے بیماروں کو شفائے عاجلہ کاملہ عطا فرما دے اللہ, ہمارے بیماروں کو شفائے عاجلہ کاملہ عطا فرما دے اللہ, اس موذی مرض میں میرے ملک میں میری امت مسلمہ میں جہاں جہاں جو اس مرض میں تڑپ رہا ہے اللہ, جو بیمار ہے اللہ ان کی حفاظت فرما, ان کو شفا عطا فرما اللہ, باقیوں کے جسم کو اللہ اس موذی وبا سے بچا اللہ, ہمیں نفاق سے بچا, نفاق سے بچنے کا فکر عطا فرما یا ارحم الراحمین, ہمارے بچوں کے دین, ان کے ایمان, ان کے اسلام, ان کی حیا, ان کی عزتوں, ان کی آبرو, ان کی رزق کی کفالت فرما اللہ, ان کا محافظ بن جا اللہ, ان کا نگران بن جا اللہ سبحانہ تعالی, ہمارے بچوں کو با جماعت نماز کی توفیق عطا فرما اللہ, ہمارے گھر کے مردوں کو مسجدوں کا آباد کار بنا اللہ, ہماری نسلوں میں حافظ قرآن اٹھا لینا اللہ, ہماری نسلوں میں مؤذن پیدا فرما دینا یا ارحم الراحمین, ہماری نسلوں میں ہماری اولادوں میں حاملان قرآن, عامل قرآن, عالم قرآن پیدا فرما دینا اللہ, ہمارے فوج شدگان کی بخشش فرما دے اللہ, جس جس کے عزیز و اقارب میں سے جو جو پیارا, جو جو عزیز, جس کے جو جو والدین فوت ہو چکے ہیں اللہ, سب کے درجات بلند فرما اللہ, ان سب پیاروں کی قبروں کو جنت کا باغ بنا دے اللہ, ان کو جنت کے لباس, جنت کے بچھونے, جنت کی کھڑکیاں, جنت کے محلات کے نظارے عطا فرما دے اللہ, اپنے پیاروں سے جدائیاں ہمیں رولاتی اور تڑپاتی ہیں لیکن اللہ, جنت کی ملاقاتوں سے ان جدائیوں کو دور کر دینا, ہمیں اہل خانہ کے ساتھ, اگلے پچھلوں کے ساتھ جنت میں جمع فرما دینا اللہ, اپنے وعدے کے مطابق اس ذکر کی محفل کے برخاست ہونے سے پہلے چھوٹوں کے بڑوں کے, چھوٹے بڑے, کبیرہ صغیرہ, اگلے پچھلے, چھپے کھلے, سب گناہوں کو معاف فرما دے اللہ, ہمارے بڑے چھوٹے سب گناہوں کو معاف فرما دے اللہ, بخشش تیری صفت ہے, یہ بخششوں کا مہینہ ہے, روزے کی ہم حالت میں ہیں اللہ, سب کے گناہوں کو بخش دے, استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب علیک اللہ, ہماری چھوٹی چھوٹی نیکیوں کو قبول فرما لے اللہ, انہی کو جنت کے حصول کا ذریعہ بنا دے یا ارحم الراحمین, میرے ملک پر رحم فرما اللہ, میرے ملک کو استحکام عطا فرما, ہر بحران سے نجات عطا فرما, بہترین دیندار مسلمان, نمازیں قائم کرنے والے, زکوٰۃ کا نظام نافذ کرنے والے, زمین پر تیرے دین کی حاکمیت بننے والے بہترین جانشین خلیفہ حکمران عطا فرما, امت مسلمہ کی مدد فرما اللہ, میری کشمیر کی بیٹیوں کی عصمتوں کی حفاظت فرما اللہ, فلسطین کے جوانوں کے جسموں کی حفاظت فرما, میرے سیریا کے بچوں کی اعانت فرما, ان اس مسلمان امت کی تحریکوں کی مجاہدوں کے جسموں اور کھالوں کی حفاظت فرما اللہ, جو مانگا ہے وہ بھی عطا فرما اور جو مانگنے سے محروم رہے ہمارے حق میں انبیاء صالحین شہداء کی دعائیں قبول فرما, اللہم حاسبنا حسابا یسیرا, اللہم اجرنا من النار, رب ابنی لی عندک بیتا فی الجنہ, ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, وتب علینا انک انت التواب الرحیم, آمین ثم آمین. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين ثم آمين.